سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورداء نفسه وزينة أرشه ومداد كلماته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزيز ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہم اپنے آج سیشن کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں. شازیہ جی نے آج تلاوت کرنی ہے آیات 23 till آیات 40 سورہ بنی اسرائیل. پلیز شازیہ جی آپ شروع کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقد ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهر تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشيطان وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تردن أنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد
إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تحرك الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلك في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ترجمہ ہے تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم لوگ کسی کی عبادت نہ کرو مگر صرف اس کی والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو اگر تمہارے پاس ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بوڑھے ہو کر رہیں تو انہیں اف تک نہ کہو نہ انہیں جھڑک کر جواب دو بلکہ ان سے احترام کے ساتھ بات کرو اور نرمی اور رحم کے ساتھ ان کے ساتھ جھک کر رہو اور دعا کیا کرو کہ پروردگار ان پر رحم فرما جس طرح انہوں نے رحمت و شفقت کے ساتھ مجھے بچپن میں پالا تھا تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے اگر تم صالح بن کر رہو تو ایسے سب لوگوں کے لیے درگزر کرنے والا ہے جو اپنے قصور پر متنبہ ہو کر بندگی کے رویے کی طرف پلٹ آئیں رشتہ دار کو اس کا حق دو اور مسکین اور مسافر کو اس کا حق فضول خرچی نہ کرو فضول خرچ لوگ شیطان کے بھائی ہیں اور شیطان اپنے رب کا ناشکرہ ہے اگر ان سے یعنی حاجت مند رشتہ داروں مسکینوں اور مسافروں سے تمہیں کترانا ہو اس بنا پر کہ ابھی تم اللہ کی اس رحمت کو جس کے تم امیدوار ہو تلاش کر رہے ہو تو انہیں نرم جواب دے دو نہ تو اپنا ہاتھ گردن سے باندھ رکھو اور نہ اسے بالکل ہی کھلا چھوڑ دو کہ ملامت زدہ اور عاجز بن کر رہ جاؤ تیرا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے وہ اپنے بندوں کے حال سے بخبر ہے اور انہیں دیکھ رہا ہے اپنی اولاد کو افلاس کے اندیشے سے قتل نہ کرو ہم انہیں بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی در حقیقت ان کا قتل ایک بڑی خطا ہے زنا کے قریب نہ بھٹکو وہ بہت برا فعل اور بڑا ہی برا رستہ قتل نفس کا ارتکاب نہ کرو جسے اللہ نے حرام کیا ہے مگر حق کے ساتھ اور جو شخص مظلومانہ قتل کیا گیا ہو اس کے ولی کو ہم نے قصاص کے مطالبے کا حق عطا کیا ہے بس چاہیے کہ وہ قتل میں حد سے نہ گزرے اس کی مدد کی جائے مال یتیم کے پاس نہ بھٹکو مگر احسن طریقے سے یہاں تک کہ وہ اپنے شباب کو پہنچ جائے عہد کی پابندی کرو بے شک عہد کے بارے میں تم کو جواب دہی کرنی ہوگی پیمانے سے دو تو پورا بھر کر دو اور تولو تو ٹھیک ترازو سے تولو یہ اچھا طریقہ ہے اور ہر لحاظ انجام بھی یہی بہتر ہے کسی ایسی چیز کے پیچھے نہ لگو جس کا تمہیں علم نہ ہو یقیناً آنکھ کان اور دل سب ہی کی باز پرس ہونی ہے زمین میں اکڑ کر نہ چلو تم نہ زمین کو پھاڑ سکتے ہو نہ پہاڑوں کی بلندی کو پہنچ سکتے ہو
इन अमूर में से हर एक का बुरा पहलू तेरे रब के नजदीक नापसंदीदा है। ये वो हिकमत की बातें हैं जो तेरे रब ने तुझ पर वही की हैं, और देख अल्लाह के साथ कोई दूसरा मबूद ना बना बैठ, वरना तू जहन्नम में डाल दिया जाएगा मलामत ज़दा और हर बुलाई से महरूम होकर। कैसी अजीब बात है कि तेरे तुम्हारे रब ने तुम्हें तो बेटों से नवाजा और खुद अपने लिए मलाइका को बेटियां बना लिया। बड़ी झूठी बात है जो तुम लोग जुबानों से निकालते हो। सदातुल्लाजीम। जजाकल्ला खैरन कसीर। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा प्यारी बहन शाजिया जी। अजीज साथियों, तिलावत कुरान पाक के बाद अब वक्त है मुताले का। हमारे पास किताब मौजूद है कारकुनों के बाहमी ताल्लुकात, और इसमें हमने आज जो खसूसियात पढ़नी है उसका आगाज मैं खुद रीडिंग से करती हूँ, और उसके बाद मेरे बाद बकिया साथी भी जो चाहें वो टेक्स्ट को रीड कर सकते हैं। आज का टेक्स्ट जो जिस हेडिंग के साथ शुरू होता है वो है बदकलामी और बुरा भला कहना। मैं इस मौके पे आपको याद करवा देती हूँ कि हमने सीरत की यानी करेक्टर की जो बुनियादी खसूसियात होती हैं उसमें पिछले दिनों में पिछले सेशंस में जिन खसूसियात को जाना है वो है खैरख्वाही, ईसार, अदल, एहसान, रहमत, अफू, एतमाद, कदर व कीमत का एहसास, हकूक में दस्तराजी, जिस्म व जान का तहफ्फुज़। यहाँ तक हमने पढ़ा था और आज हम आगे कैरी ऑन करेंगे इंशाल्लाह। मैं शुरू करती हूँ। मुसन्निफ ने लिखा कि चूंकि हेडिंग है बदकलामी और बुरा भला कहना, मुसन्निफ लिखता है कि जबान का ये इस्तेमाल कि इंसान अपने भाई के मुंह पर बुरा भला कहे या इससे सख्ती से गुफ्तगू करे और इससे तानो तशनी करे, बल्कि बिल्कुल नाजायज है। इसी तरह बुरे नाम से पुकारना भी इसके तहत आता है, जिसके बारे में कुरान ने कहा है सूरह हुजरात आयत 11, और मत बदनाम करो साथ बुरे अलकाब के, बुरा नाम है बदकारी पीछे ईमान के। मैं फिर दोहराती हूँ, और मत बदनाम करो साथ बुरे अलकाब के, बुरा नाम है बदकारी पीछे ईमान के। इसी तरह आपने फरमाया कोई बदखू और सख्त गो आदमी जन्नत में दाखिल नहीं होगा, ये अबू दाऊद की रिवायत है। इसके साथ साथ एक तिर्मिजी और इब्न माजा की रिवायत है, ये भी फरमाया कि कयामत के रोज मेरे नजदीक सबसे मबगूस, मुझसे सबसे ज्यादा बकवास करने वाले, दरीदा दहन, फोकियत जमाने वाले और इल्म के झूठे मुद्दई और मुतकबरीन होंगे। और ये भी कहा कि मोमिन ना तो ताने देने वाला होता है, ना लानत करने वाला, ना फहाश रखने वाला, ना जबान दराज। असल चीज ये है कि आदमी अपने भाई की इज्जत पर कोई हमला इसके सामने ना करे। अगली हेडिंग है गीबत। एक दूसरा फितना गीबत है, और ये पहले से भी बढ़कर है, क्योंकि इसमें इंसान अपने भाई के सामने नहीं बल्कि इसकी पीठ पीछे बुरा कहता है, जबकि वो अपने दिफा पर कादिर नहीं होता। कुरान ने गीबत करने को अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने से तशबीह दी है, हवाला सूरह हुजरात। और ना कोई किसी की गीबत करे, क्या तुम में से कोई पसंद करता है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए, इससे तो तुम जरूर नफरत करोगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गीबत की तारीफ करते हुए एक दफा सहाबा से सवाल किया, क्या तुम जानते हो गीबत क्या है? सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह और उसका रसूल खूब जानते हैं। आपने फरमाया, मिश्कात और मुस्लिम की रिवायत है, गीबत यह है कि तुम अपने भाई का जिक्र इस तरह करो जो इसे नापसंद हो। कहा गया, अगर वो बुराई मेरे भाई में मौजूद हो जिसका जिक्र किया गया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने अगर ऐसी बुराई की जो इसमें मौजूद है तो गीबत की, और अगर इसमें मौजूद नहीं है तो उस पर बोहतान लगाया।
मुसलमान भाई की इज्जत इसकी मुतकाजी है कि इसका भाई इसकी पीठ के पीछे इसको बुरे अल्फाज से याद ना करे। अब जो साथी भी आगे अगला टेक्स्ट पढ़ना चाहें प्लीज आप आए लिखें, इंशाल्लाह मैं आपको रीड करने का मौका देती हूँ। कोई भी साथी जो रीड करना चाहे। जी शकीला जी प्लीज पढ़िए। हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगला पॉइंट है चोगलहोरी। गीबत ही की एक मखसूस शक्ल चोगलहोरी है। कुरान इसकी बुराई यूं करता है। सूरह अल कलम आयत नंबर 11 है। लोगों पर आवाजें कसने वाला और चुगलियां खाने वाला। हजरत हुजैफा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह कहते सुना है कि चोगल होर जन्नत में ना जाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों को खास तौर पर नसीहत की। दाऊद इब्ने हजरत दाऊद दाऊद से रवायत है और मिश्कात शरीफ की हदीस है, कोई शख्स किसी के बारे में कोई बात मुझे ना पहुंचाए इसलिए कि मैं इस बात को पसंद करता हूं कि जब तुम्हारे पास आऊं तो हर एक की तरफ से मेरा सीना साफ हो। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। गैब और चुगलखोरी में जुबान के अलावा हाथ पांव और चश्म के जरिए भी बुराई करना भी आता है, यानी गीबत और चुगलखोरी में। सॉरी, आगे है आर दिलाना। बुराई की एक कभी फसाद पैदा करने वाली और दिलों में इफ्तराक और नफरत पैदा करने वाली चीज ये है कि मुसलमान अपने भाइयों को उनके मुंह पर या दूसरों के सामने उनके गुनाहों पर आर दिलाकर शर्मिंदा करें और इस तरह इसको रुसवा करें। इस हरकत से दिल फट जाते हैं इसलिए कि इस तरह की रुसवाई को कोई भी शख्स गवारा नहीं कर सकता। कुरान ने कहा है, अपने भाइयों को ऐब ना लगाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जो शख्स अपने भाई को किसी गुनाह पर आर दिलाए तो वो नहीं मरेगा जब तक कि इससे ये गुनाह सरजद ना हो। इसी रवायत को तिर्मिज़ी ने रवायत किया है और गरीब कहा है। इसी तरह हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा की एक रवायत में जिसमें आपने मुसलमानों के कई हकूक शुमार कराए, ये भी फरमाया, इन्हें किसी ऐब और मासीयत का हदफ बनाकर शर्मिंदा और रजील ना करो, रजील ना करो। तिर्मिज़ी और मिश्कात की यह हदीस है। अगला पॉइंट है तजस्सुस। ऐब लगाकर शर्मिंदा करने से पहले एक और बुराई आई है और वो ये है कि आदमी अपने भाई की खराबियों की टो लगाता फिर। शकीला जी आप बस यहाँ तक पढ़ लें। आप सोलिया प्लीज आप आखिरी पढ़ दें तजस्सुस को, आपने भी आ लिखा था। सोलिया क्या आप पढ़ रही है? आपका माइक ओपन है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। आलिया जी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल, आप शुरू कीजिए। जी तजस्सुस से पढ़ना है ना? जी बिल्कुल, अब बस तजस्सुस को ही पढ़ना है, आप इसको पढ़ दीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐब लगाकर शर्मिंदा करने से पहले एक और बुराई आती है और वो ये है कि आदमी अपने भाई की खराबियों की टोल लगाता फिरे, उनका तजस्सुस करे, इसलिए कि जिसका तजस्सुस किया जाए उसे भी गिरा गुजरता है और जिसके इल्म में अपने भाई की बुराइयां आती हैं उसके दिल में गिरा पड़ जाती है। और चूंकि तजस्सुस कोई मियारी ज़राए तहकीक की इजाजत नहीं देता, इसलिए अक्सर इसका इम्कान रहता है कि अधूरे ज़राए तहकीक पर एतमाद करके अपने भाई के बारे में बुरी राय कायम कर ले और इस तरह बदजनी जैसे बुरे जुर्म का मुर्तकिब हो। इसीलिए कुरान ने बदजनी के बाद फौरन मुसलमानों से कहा, सूरत अल हुजरात, और ऐब की टोह ना लगाओ। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी हदायत की है कि मुसलमानों की ऐब जोई के जरिए, ये हदीस का तर्जुमा है, मुसलमानों की ऐब जोई के दर पे ना रहो,
इसलिए कि जो अपने मुस्लिम भाई जो अपने किसी मुस्लिम भाई के पोशीदा ऐब व मईसत के पीछे लगता है तो फिर अल्लाह ताला उसके पोशीदा ऐब व मईसत को तश्त अजबाम करने पर तुल जाता है, और जिसके ऐब अफशा करने पर अल्लाह तुल जाए तो वो उसको रुस्वा करके ही छोड़ता है, अगरचा वो अपने घर के अंदर घुस कर क्यों ना बैठ रहे। जज़ाकअल्लाह। प्यारी बहन सालिया जी, अजीज साथियों, हमने टेक्स्ट को पढ़ा, उम्मीद है हमने इसको होमवर्क तौर पे भी पढ़ा होगा। अब बारी है सवालात की। आज का जो पहला सवाल है, चूंकि हमारी थीम रफाकत है, तो आज का पहला सवाल है कि रफाकत क्या है। मुख्तसर जवाब दरकार है। मुख्तसर इसलिए लिखा कि हमारा जो आखिरी सवाल है जी साथियों, सवाल नंबर 6, वो काफ़ी तवालत लिए हुए होगा, इसलिए हम कोशिश करें कि हम जो इब्तदाई सवाल आते हैं इनके ठोस और मुख्तसर जवाब दें। ठीक है, तो रफाकत क्या है? जी समरीन प्लीज बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। उम्मीद है मेरी आवाज आ रही होगी। जी बिल्कुल आ रही है, आप बात कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रफाकत किसी सफर का हमराही होना को कहते हैं। अब नायाब ने लिखा है साथी। अफशा सईद प्लीज आप बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। जी मेरे ख्याल में रफाकत बाहमी एतमाद और एहसान का रिश्ता है। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा। और जी शकीला जी। हाँ, मेरे नजदीक रफीक से लफज है ये रफक, यानी नरमी, यानी नरम हुई, ऐसी नरम हुई पाया जाना, ऐसी रफाकत, ऐसी दोस्ती जिसमें नरम हुई पाई जाए। ठीक है, जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा। आयशा जी ने लिखा, बहसियत मुसलमान किसी नेक मकसद के लिए मुकम्मल खलूस और वसीउल कल्बी के साथ किसी का साथ देना। सौलिया ने लिखा कि वफा के धागे से बंधा, अल्लाह की रजा की खातिर अल्लाह के बंदों से वफा करना। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा। और कोई जवाब? जी मुज़य्यन प्लीज आप बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। अच्छा, अब अगरचे के बाद तो मुख्तलिफ लफ्ज़ी तर्जमे के साथ भी आ गई है, मुझे ये लगता है कि इसको अगर आप कुरान की रोशनी में देखें ना, तो जैसे कुरान की आयत है हसुना उलाइका रफीका, ये अच्छे खूबसूरत रफीक हैं, और यानी असल में तो साथ है लेकिन खूबसूरती के साथ वाला साथ है ना, और जिसके अंदर दिलों के अंदर कोई पुगस की ना तंगी नहीं होती है, लेकिन एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होना, एक दूसरे के साथ ऐसी बुनियाद के ऊपर चलते रहना जो कि एक इंसानी जो फितरत है कि उसको एक साथी चाहिए होता है, उसको कोई दोस्त चाहिए होता है, उसको पूरा करती हो, तो ये असल में सिर्फ दुनिया की रिफाकत नहीं है बल्कि ये वो रिफाकत है जिसका सफर असल में आखिरत तक जाता है या जा सकता है अगर हम उसको खूबसूरती के साथ निभाए ना। और जन्नत के बारे में बहरहाल तसव्वुर मिलता है कि वहां पे वो एक दूसरे के रफीक होंगे, वो एक दूसरे के साथी होंगे वहां पे। तो मैं समझती हूँ कि जाहिर है सब मफहूमात आ गए हैं बीच में, लेकिन खुलूस के साथ एक ऐसा ताल्लुक जो कि असल में अपनी आखरत के साथ जुड़ा हुआ हो, हम सबकी आखरत के साथ जुड़ा हुआ हो,
और जिसके मद्देनजर ये हो कि अल्लाह ताला ये साथ हमें आखिरत तक दे रहा, बस ये कहना था। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा। मुज़य्यिन जी, जी सवाल ही आप बात कीजिए। सोलिया, क्या आपने माइक ओपन किया है, बात कर रही हैं? अच्छा, चूंकि मुझे सोलिया की फिल वक्त आवाज नहीं आ रही तो मैं आगे बढ़ती हूँ। फरहत ने लिखा कि अपनी जात पर दूसरों दूसरे को फौकियत देना अल्लाह की खातिर। आसिया ने लिखा दिली दोस्त। जी सोलिया बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आवाज आ रही है आलिया जी? जी आपकी आवाज बिल्कुल साफ है, बात कीजिए। अच्छा, रफाकत बड़ी प्यारी बात कही कि रफीक होता है, रफीक वही होता है जो आपका हमदर्द होता है, जो आपके साथ अपनी अनाह को मार के चलता है। ये नहीं कि मैं हूं तो बस मैं ही हूँ। मेरे ख्याल से तो रफीक वही है जो हमदर्द है, जो अल्लाह की खातिर। मैंने तो एक चीज नोटिस की है कि हम दुनियावी ताल्लुकात के अलावा ये जो हमारे अल्लाह की रजा की खातिर जुड़े हुए ताल्लुक होते हैं ना, इनमें कोई अना नहीं होती, इनमें कोई मैं नहीं होती, इनमें कोई अपना बड़ाई बयान करने की जरूरत महसूस ही नहीं होती। सब लोग अंडरस्टैंड कर रहे होते हैं हमारे साथ चलने वाले। तो ये रफाकत जो है ये अल्लाह की रजा की खातिर हो तो वफा के धागे से बंधी होती है, और अगर ये दुनियादारी है तो फिर ये तो फिर मतलब परस्ती है सारी। जजाकल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। बहुत शुक्रिया सोलिहा। अच्छा, जो चैट में कमेंट्स आए उनको भी पढ़ती जाती हूँ। एक साथी ने लिखा कि ऐसी दोस्ती जिसमें मैं ना हो, तू तू ना हो, बल्कि हम हो। एक साथी लिखती है कि दिलों की मोहब्बत भरी दोस्ती। एक साथी लिखती है रफीकी लल जन्ना इंशाल्लाह। एक साथी लिखती है बगैर किसी गर्ज और लालच के अल्लाह की रजा की खातिर रिश्ते को निभाना या चलाना। एक और कमेंट है खलूस नीयत के साथ। और एक साथी ने लिखा कि दूसरे की मुश्किल अपनी मुश्किल लगे और दूसरे की खुशी अपनी खुशी। बहुत अच्छे जवाब आए कि रफाकत क्या है। मैं भी अपना जवाब रख देती हूँ अजीज साथियों, फिर हम आगे बढ़ेंगे। मुझे भी जो समझ आती है वो ये है कि मुश्तरका मंजिल का हमराही रफीक होता है, और उसके साथ गुजरा हुआ वक्त रफाकत है। रफाकत रफीक से है ना, रफीक का जो रूट वर्ड है राफाका, और मोनिस के लिए आप रफीकत इस्तेमाल कर लेते हैं। और इंग्लिश में जो मुझे लगा कि इसका जो इससे सिमिलर जो मीनिंग है वो कंपेनियन का है। लफ्ज़ तो इंग्लिश में फ्रेंड भी है, लेकिन जो कंपेनियनशिप है वो कहीं फ्रेंड से भी बाला मुझे महसूस होती है। इस हवाले से मैं कुछ गुफ्तगु रख देती हूँ कंपेनियनशिप के बारे में। कंपेनियंस आर ऑलवेज टुगेदर इन रिदम विद मैचिंग वेव लेंथ। दे आर ऑलवेज इन सिनिक, देयर इंटरेस्ट विल मैच एंड देयर विल बी अ सॉर्ट ऑफ क्लोजनेस एंड फेमिलैरिटी विच विल बी ऑफन हार्ड टू फाइंड एल्सवेयर। कंपेनियनशिप स्टेम्स डीप, यानी गहरी जड़ें लिए हुए होती है। It lasts despite hardships and brings comfort and warmth. Companionship is a long-term committed friendship. There is mutual respect and trust, a company with whom you get along easily. Companionship examples can be seen often in family members and close friends who have a platonic but strong friendship. Companions have similar world views and interests. Companions are forever. They are there for you when you need them. ठीक है, तो कुछ ये एक पिक्चर हमारे सामने आई है अजीज साथियों रफाकत के हवाले से। अब आगे बढ़ते हैं कि रफाकत क्यों अहम है।
मुख्तसर जवाब, रफाकत क्यों अहम है? जाहिर हमने उसके इतने उसको जान लिया ना उसके उसको कि रफाकत क्या है, तो फिर ये क्यों अहम है? जी शकीला जी, रफाकत इसलिए कि बंदा एक कुछ नहीं होता, एक बंदा ज्यादा कुछ कर नहीं सकता। जब दो होते हैं तो 11 हो जाते हैं, और जब एक मुखलस दोस्त साथ होता है तो वो किसी भी मकसद को हासिल करने में ज्यादा जद्दोजहद, यानी बराबर जद्दोजहद कर सकता है। इसलिए किसी भी सफर में रफाकत का होना मेरे ख्याल में बहुत अहम है। जी समरीन। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, मिसबा बोल रही हूँ। अच्छा, इसमें जो है मकसद ज़िंदगी के लिए जदोजहद करने में जब इंसान थक जाता है तो किसी हौसला देने वाले की ज़रूरत होती है, हमदर्दी और अच्छे बोल की ज़रूरत होती है ना, ताकि हम अपनी इस जदोजहद में वो तेज़ से तेज़ जो है वो कोशिश को अपने तेज़ कर सके। इसलिए रफाकत बहुत अहम है। जज़ाकअल्लाह मिसबा जी। अफशा प्लीज बात कीजिए। जी, मैंने एक हदीस ऐसे पढ़ी थी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इज्तमाईयत या जमात के साथ चलो, तन्हा ना चलो, तन्हा रहने में खैर नहीं है, जमात के साथ रहने में खैर, बरकत और हिफाजत है। तो जब इस हदीस के हवाले से देखें तो इज्तमाईयत और रफाकत जो है उसमें खैर है, तो इसलिए ये जो है बेहतरीन है। बहुत प्यारा जवाब। जी फरहत प्लीज बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे भी लगता है कि इंसान जो है वो अकेला जिंदगी नहीं गुजार सकता, उसे एक हमदर्द और साथी की जरूरत होती है। यानी अफजान जी वाली बात कि जमात पे अल्लाह का हाथ होता है ना, तो चाहे जमात फिर दो अफराद की हो या तीन की हो, अकेला इंसान जो है वो कुछ भी नहीं कर सकता। अकेला कहते हैं कि खाली दिमाग, या एक इंसान जो है वो खाली दिमाग का, सुना है ना कि शैतान का घर होता है, तो फिर एक इंसान जो होता है वो किसी काम का नहीं होता। यानी अगर इसको देखा जाए तो अल्लाह ने दुनिया में भेजा हर चीज को जोड़ा बना कर ना, तो इससे भी हमें पता चलता है कि रफाकत कितनी जरूरी है और क्यों अहम है। और फिर हजरत जैसे देखें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपने रफीक के साथ थे ना, यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक के साथ। और भी बहुत ज्यादा मिसालें हैं, मैं बस बंद करती हूँ इतना कि यानी अहम बात ये मुझे लगती है कि अल्लाह ताला की इस हिकमत के साथ अल्लाह ने हर चीज को जोड़े के साथ पैदा किया है कि इंसान या हो या जानवर हो या जो भी हो, चिरिंद प्रिंद जो भी है, वो अकेला कुछ नहीं है, जोड़े के साथ रफाकत के साथ ही जिंदगी आसान तरीके से गुजार सकता है। अस्सलाम वालेकुम। जी जज़ाकअल्लाह, बेहद खूबसूरत जवाब। सफर जिंदगी का हो या जन्नत का, तन्हा नहीं कट सकता। बहुत प्यारा लिखा साथी ने। जी मुज़ैन प्लीज बात कीजिए। मैं थोड़ा सा शायद फर्क एंगल से बात रखती हूँ कि मुझे लगता है मैं बहुत जल्द आई थी दीन की तरफ, अभी शायद मैं फर्स्ट ईयर में थी कॉलेज में, और मुझे लगता है अब आके कि अंदर एक फिक्र तो थी, चलो दीन की पैदा हुई ना, मतलब पहले इससे पहले तो नहीं थी, मॉडर्न शॉर्डन सा माहौल था, लेकिन जो बहरहाल जब दर्स वगैरह सुना तो एक एहसास पैदा हुआ, वो एहसास अपनी जगह पर था, लेकिन दीन को समझने का और उसका अगला सफर क्या है नहीं था पता ना। लेकिन मुझे लगता है कि जो बहुत खूबसूरत रोल प्ले किया था वो हमारी रिफाकतों ने किया था। यानी इतनी खूबसूरत थी वो बाजियां, अपने अमल के एतबार से हमारे लिए बहुत खूबसूरत मिसालें देती थी और रखती थी अपने अंदर, उनका फहम, उनका अमल, उनकी सोचें, उनकी फिक्रमंदियां, उनका जज्बा, उनका अमल एक मोटिवेशन दे के जाता था ना। और जैसे मैं छोटी सी मिसाल बताती हूँ, ये शायद काम की चीज ही होगी, कि मैं पहली दफा फातिमा जिना मेडिकल कॉलेज में हमारा दर्स था, तो यानी मैं समनाबाद से पहली मरतबा फातिमा जिना मेडिकल कॉलेज के हॉल में गई दर्स के लिए। वो सब मेडिकल कॉलेज की लड़कियां थी मेजोरिटी, कुछ बाहर की भी आती थी,
तो डॉक्टर अजरा बाजी जो थी, डॉक्टर अजरा बतूल, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा, सलाम किया, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और छोड़ा नहीं। यानी बड़ी देर तक मुझसे बात करती रही, बातचीत करती रही, दोस्ती करती रही, दारू लेती रही। यानी हम दर से कुछ देर पहले ही पहुंच गए थे। मुझे आज तक वो हाथ नहीं भूला जो इतने प्यार से पकड़ा था उन्होंने, कि वो चीज मेरे अंदर से, मतलब मुझे बड़ी देर तक वो एहसास जो है वो कायम रहा था। इसी तरह से मैं अभी आई नहीं थी जमीयत के अंदर, और एक कुरान, ऐसी कुरान हमारी आपा जी सही आपा थी, कुरान उन्होंने लफ्जी तर्जमे से समनाबाद की खवातीन को पढ़ाया। तो फिर एक छोटा सा फंक्शन का, बड़ा सारा घर था, छोटा सा फंक्शन उन्होंने किया इस्लामिया बाग था लाहौर में। तो मुझे याद है कि मियाँ तुफैल मोहम्मद साहब की बेटी थी शायदा, वो मेरे पास आई और बड़े प्यार से कहने लगी मेरे से दोस्ती करोगी। और मेरी तो छोटी सी उम्र थी, 15-16, मतलब 14-15 से कुछ एज थी। तो मुझे लगा कि मैं क्यों नहीं करूँ ना दोस्ती, मैं क्यों ना करूँ दोस्ती, मेरे लिए तो ये बड़ी खूबसूरत चीज है कि मुझे इस माहौल के अंदर जो इतना, मतलब खराब सी सहेलियां थी, सहेलियां खराब नहीं थी, अच्छी भी थी, लेकिन माहौल बस ऐसे ही था ना, मॉडर्न शॉर्डन सा, और बस उसी की बातें और उसी तरह की चीजें। उसमें अगर कोई शख्स आपको ये कहता है कि मेरे से दोस्ती करोगी, तो मेरे तो पाँव ही नहीं थे टिकते जमीन के ऊपर कि कोई शख्स मुझे कहता है कि मुझसे दोस्ती करोगी। मुझे, मेरा पॉइंट जो है वो सिर्फ इतना है कि ये अपनाइयत ही थी जो दीन के ऊपर जोड़ कर गई, और ज्यादा खूबसूरत उसमें ताल्लुक में दीन के साथ भी लेकर आ गई ना। हम दीन को फिर कैसे छोड़ सकते थे जबकि उसके चाहने वाले इतने खूबसूरत थे। तो मुझे लगता है कि मैं अगर देखती हूँ तो, चलिए छोटी सी बात मैं अपनी बीच में कर देती हूँ, कि मौजूदा दौर में एक रुझान है कि बस घरों में बैठ के हम पढ़ना चाहते हैं, इल्म लेना चाहते हैं नेट से, और ज़ाहिर है बहुत सारी जगह हैं, चीज़ें हैं जहाँ से आप इल्म ले सकते हैं। इल्म लेना तो ज़ाहिर है बेस है ना, इसके बगैर तो आप दीन को समझ ही नहीं सकते। लेकिन मुझे लगता है कि जो खूबसूरती आपके उस ताल्लुक में पैदा होती है जो कि आप दीन के लिए इकट्ठे चलने वाले एक दूसरे के साथ रखते हैं, मैं समझती हूँ कि वो आपको गिरने नहीं देते, वो आपको पकड़ के रखते हैं। मैं अपने अंदर आज भी देखती हूँ कि मेरे अंदर फिक्रमंदी पैदा हो जाती है अगर मुझे किसी भी साथी का पता चलता है कि वो मुश्किल हालात में है, या उसकी वो पीछे हट रहा है, या उसको कोई मसाइल पेश आ रहे हैं। तो मैं एक दफा, चाहे मुझे पता है कि बेवकूफाना भी होती है बाज का, ये मैं एक दफा बात जरूर करती हूँ कि बस मुझे साथी कीमती होता है, अजीज होता है। तो मैं समझती हूँ कि अल्लाह करे ये खूबसूरतियां क़यामत के दिन हमारे दिलों से बाहर निकलें, और हम इसकी वजह से एक इंशाल्लाह अल्लाह ताला के यहाँ भी कामयाब हों। लेकिन मैं समझती हूँ कि रिफाकत इसलिए अहम है कि मुझे दीन पर जमा के रखती है। बस ये कहना था, बात करें। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा, बहुत प्यारी गुफ्तगू। नायाब ने लिखा, बाज़ औक़ात सफर में भी साथी बन जाते हैं और साथ बात तक रहता है, अच्छा साथी भी अल्लाह की नेमत है। बिल्कुल बेशक। शाज़िर जी लिखती हैं, ईमान का तकाजा अच्छी रफाकत है। नौशीन ने बात करना चाही थी लेकिन बाद में लिखा, लीव माई टर्न। नौशीन, क्या अभी आप बात कर सकती हैं? अगर कर सकती हैं दोबारा तो आए लिख दीजिएगा, ठीक है। मजीद मुझे इस वक्त कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ चैट से, तो जी नौशीन बात कर सकती हैं, जवाब मौसूल हो गया। जी नौशीन प्लीज बात कीजिए। मैंने इसलिए छोड़ दिया कि वो छोटा सा टेक्स्ट था मेरे पास, आपने कहा था ना लास्ट क्वेश्चन में जरा आप आराम से बात रख सकते हो, तो मैंने कहा वो थोड़ा टाइम लेगा, तो चले मैं फिर एंड पे रख लूंगी इंशाल्लाह ना। चले ठीक है, जजाकल्ला। और बल्कि ठीक है, क्योंकि इस वक्त मैंने जो अपना जवाब देना है वो मुझे भी लिटरेचर के जरिए ही देना है, मैं अब रख देती हूँ क्योंकि मुझे मजीद अब चैट में कमेंट्स नजर नहीं आ रहे लिखे हुए। रफाकत क्यों अहम है मुझे अजीज साथियों, खुर्रम मुराद साहब की तहरीर से ये चीज समझ आती है। किताब यही है जो हमारे इस वक्त जेर मुताला है, कारकुनों के बाहमी ताल्लुकात। और इसमें खुर्रम साहब ने शुरू में अखुवत के हवाले से कुछ लिखा था, तो रफाकत जो है वो अखुवत से ही है ना, तो इसलिए मैंने इसी टेक्स्ट को लिटरेचर के तौर पे चूज किया जवाब देने के लिए।
मुसन्निफ ने लिखा कि अखुवत का ये ताल्लुक, आप यहाँ इसको रफाकत का ताल्लुक भी समझ लें, बल्कि मैं इसको रफाकत ये अगर पढ़ूँ तो रफाकत का ये वो ताल्लुक है जिसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलहुबुल्लाह की पाकीज़ा जामे और कल्ब को मुसख़्खर कर देने वाली इस्तलाह इस्तेमाल की है। मोहब्बत खुद एक बड़ी पुरकशिश और शीरें इस्तलाह है, फिर लिल्लाह फिल्लाह की कैद इसे तमाम आलूदगी और नागवारियों से पाक करके रिफ़त के इंतहाई दर्जात तक पहुँचा देती है, और इस तरह ये इस्तलाह बयक वक्त अकल और दिल को वो पैमाना देती है जिस पर हर मोमिन अपने ताल्लुक को नाप सकता है। अल्लाह पर ईमान का और इसकी राह में मोहब्बत का बिल्कुल लाजिम व मलजूम का ऐसा ताल्लुक है जहाँ एक चीज होगी वहां दूसरी भी मौजूद होगी, एक ना होगी तो दूसरी भी मशकूक होगी। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह इसका इजहार यूं किया कि तुम इस वक्त तक मोमिन ना होगे जब तक आपस में एक दूसरे से मोहब्बत ना करो, और फिर पूरे ताल्लुकात को इस बुनियाद पर कायम करने और अपनी मोहब्बत और दुश्मनी को अल्लाह के लिए खालिस कर लेने को तकमील ईमान की शर्त ठहराया। फरमाया जिसने मोहब्बत की तो सिर्फ अल्लाह के लिए और दुश्मनी की तो सिर्फ अल्लाह के लिए, किसी को कुछ दिया तो अल्लाह के लिए और रोका तो अल्लाह के लिए, इसने अपना ईमान मुकम्मल कर लिया। दोस्तियां और दुश्मनियां इंसान की जिंदगी पर वाकई इस कदर असरअंदाज होती हैं कि इनका अल्लाह के लिए खालिस कर लेना तकमील ईमान के लिए अगर जरूरी शर्त ठहराया गया है तो बिल्कुल मंतकी और बदी बात है। ईमान की बहुत सी शाखें हैं, हर शाख अपनी जगह अहमियत की हामिल है। एक माशरे के इस्तेहकाम और उसका जमाल के लिए और इस्लामी इंकलाब के लिए एक मुनज्जम ताकत बरूए कार लाने के लिए अल्लाह के लिए मोहब्बत इस कदर जरूरी है कि इसके पेशे नजर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको एक जगह तमाम आमाल से अफजल करार दिया। हजरत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत करते हैं कि एक दफा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास आए और पूछा, क्या जानते हो अमाल में से कौन सा अमल अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा महबूब है? किसी ने नमाज और जक़ात को कहा और किसी ने जिहाद को। आपने फरमाया कि सिर्फ अल्लाह के लिए मोहब्बत और अल्लाह के लिए दुश्मनी अल्लाह के नजदीक तमाम अमाल से महबूब तरीन है। फिर एक दफा हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु को मुखातिब करते हुए आपने सवाल किया कि ये बहकी की रिवायत है, ईमान की कौन सी कड़ी मजबूत तरीन है? जवाब दिया कि खुदा और उसका रसूल ज्यादा बेहतर जानते हैं। आपने कहा कि अल्लाह की राह में दोस्ती और इसकी राह में मोहब्बत और दुश्मनी। उरा का लफ्ज, क्योंकि हदीस में लफ्ज उरा यूज हुआ है, उरा हल्के को भी कहते हैं और इस दरख्त को भी जिसके पत्ते खजा में नहीं झड़ते और बर्तनों के दस्ते को भी कहते हैं जिसको पकड़कर बर्तन उठाया जाता है। इस तरह अल्लाह की राह में मोहब्बत वो मजबूत सहारा है जिसके बल पर आदमी ईमान के तकाजे पूरे कर सकता है, ऐसा सहारा जो ना कभी टूट सकता है ना धोखा दे सकता है। बात यह है कि ईमान आदमी की पूरी जिंदगी का मुतालबा करता है, यानी जिंदगी का हर लम्हा जब तक कि जिस्म में सांस आ रहा है और जा रहा है ईमान के तकाजों के मुताबिक गुजरना चाहिए। जिंदगी में इतनी वुस्सत के साथ अमले सौले इस वक्त तक वजूद पजीर नहीं हो सकता जब तक के मोमिन के ताल्लुकात अल्लाह के लिए मोहब्बत के ताल्लुकात ना हो। इसलिए भी कि ताल्लुकात आदमी की जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा है और इसलिए भी कि ये ताल्लुकात इसकी जिंदगी को लाजिमन मुतासिर करते हैं और एक तरह इसकी दोस्तियां इसके दीन का मियार बन जाती हैं। चुनांचे एक तरफ तो अल्लाह ताला मुसलमानों को नसीहत करता है कि अपने नफ्स और जात को इन लोगों से वाबस्ता रखें जिनकी जिंदगियों में खुदा की याद रची बसी हो, और इसके लिए सब्र का लफ्ज इस्तेमाल करता है ताकि वो हक की राह पर चल सकें, और साथ ही अपनी नजरों को दुनियावी साजो सामान और आराइश से मुतासिर होकर भटकने ना दें। सूरह काफ का हवाला है, और अपनी जात को उन लोगों के साथ ठहराओ जो सुबह शाम अपने रब को पुकारते हैं और उसकी खुशनूदी के तालिब हैं और दुनियावी जिंदगी के ख्वासकारी में तुम्हारी निगाहें इनसे हटकर और तरफ ना दौड़ें। दूसरी तरफ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतनब्बे करते हैं कि इंसान अपनी दोस्ती के ताल्लुकात सोच समझकर कायम करे, इसलिए कि ये बहकी की और तिर्मिजी की रिवायत है, आदमी अपने खलील के दीन पर होता है, बस तुम में से हर एक सोच समझ ले कि वो अपना खलील किसको बनाता है।
मैं यहाँ तक इसको आपके साथ शेयर करूंगी। आगे बढ़ते हैं जी साथियों। मैं इस वक्त कमेंट्स को देख रही हूँ, तो आगे जो कमेंट्स साथियों ने लिखी हैं, अच्छी दोस्तियां इंसान को जन्नत तक ले जाती हैं और सोबत का रंग जरूर आता है इंसान पे, इसलिए इंसान को हर वक्त जांचते रहना चाहिए कि उसकी दोस्ती कैसी है। अल्लाह वालों की दोस्ती इंसान को अल्लाह से मिला देती है। ठीक है, अब हम अपने सवाल नंबर 3 की तरफ बढ़ते हैं अजीज साथियों, जो कि था कि रफाकत कैसे परवान चढ़ती है। जाहिर हमें समझ आ गई कि रफाकत क्या है, रफाकत क्यों अहम है, तो अब बात करते हैं कि रफाकत कैसे परवान चढ़ती है। जो साथी भी जवाब देना चाहें। जी मिसबा। जी रफाकत को कैसे परवान चढ़ती है ना, रफाकत को परवान चढ़ाने के लिए एक तो सबसे पहले दीन पर ईमान हमारा मजबूत होना चाहिए, और फिर ईमान से मोहब्बत, फिर अदल और एहसान के जज्बे होने चाहिए, और उसके बाद जो है खैर ख्वाही का जज्बा होना चाहिए, एसार का, एहसान, अखुवत और कदर व कीमत का एहसास होना चाहिए। हाँ, जज़ाकअल्लाह मिसबा। और कोई साथी, रफाकत कैसे परवान चढ़ती है। नरगिस ने लिखा, बगैर किसी गर्ज और लालच के एक दूसरे पर एतबार करना। फरहत ने लिखा, अपनी जात को पसे पुश डालकर पूरी नीयत और खलूस के साथ खुद को पेश करना कुर्बानी देने से। जी शकीला जी, बात कीजिए। हाँ, मुझे इस वक्त लग रहा है कि मकसद की यकसुई है ना, जो एक हम एक एक मंजिल की तरफ जा रहे हैं इकट्ठा, और फिर उसमें आपस में मोहब्बत, एक दूसरे का साथ देना, हमेशा एक दूसरे का साथ देना, और बस मुझे ये दो चीजें बहुत अहम लग रही है ना, इससे परवान चढ़ती है और बंदा एक रास्ते पर रहता है। जज़ाकअल्लाह। अच्छा, और साथी लिखती हैं कि अपनी मैं को खत्म करके, बहुत अहम है। अगली साथी लिखती है, बाहमी एतमाद और एहसान का जज्बा रफाकत को मजबूत भी करता है और फलने फूलने में मदद भी करता है। बिल्कुल सही। जी समरीन, अगर आप बात करना चाहें, क्योंकि समरीन के नंबर से असल में मिसबा भी बात कर रही है, तो आप आई लिख दीजिए प्लीज। सौलिया ने लिखा कि जहां मैं ना हूं वहां रफाकत पायदार होती है, जहां मैं ना हो वहां रफाकत पायदार होती है, इखलास रफाकत की बेहतरीन और अव्वलीन शर्त है। बहुत खूब। जी मुजयन, बात कीजिए। अच्छा देखें, परवान चढ़ना असल में बजाते खुद एक ऐसा लफ्ज है जो कि मफहूम अदा कर रहा है ना, कि वो असल में दरख्त की एक तरह एक बीज से शुरू होती है और फिर वो एक घना सायादार तनावर दरख्त बन जाती है, परवान चढ़ती है। अब ये मंजिल अगर तनावर दरख्त वाली देखूं जो कि रफाकत में हो और एक नहीं बहुत सारों के साथ हो, यानी ज़रा एक के साथ तो कहीं मिजाज मिल जाता है और कहीं तबीयत मिलती है, कहीं अंदाज मिलते हैं, घर मिलते हैं, बच्चे मिलते हैं, शोहरों की आपस में दोस्ती हो जाती है, तो वो एक और सिनेरियो बनाती है। ज़ाहिर है उसके अंदर भी ये सब चीज़ मौजूद होती है, लेकिन बहरहाल वो कंपैरेटिवली इजी होती है। जबकि ये जो अब अल्लाह की खातिर हम बात कर रहे हैं, देना लेना, दोस्ती, इत्तेफाक़, ताल्लुक और उसको उसके साथ लेके चलना, ये फिर असल में इसका परवान चढ़ना ये थोड़ा डिफिकल्ट काम है। और इसमें मैं ये समझती हूँ कि कुछ बुनियादों के साथ अगर आप चीज को नहीं समझते ना, तो बहुत जल्दी टूटती है, टक्कर पैदा होती है और बड़ी जल्दी एक दूसरे के साथ दिल जो है वो खराब होना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि मैंने इसको अल्लाह की सुन्नत ही समझा है कि वो जिस भी आप रास्ते पे चलते हैं वो आपको कहीं ना आजमाता है, फिर कहीं ना कहीं आपको किसी ना किसी अंदाज से चेक करता रहता है कि यहाँ पे अब कितनी मजबूती है, यहाँ पे कितनी मजबूती है, वो कहीं ना कहीं पर जा रहा है, हमारी कमजोरियां सामने आना शुरू हो जाती हैं दूसरे के। तो मैं ये समझती हूँ कि जो डिफिकल्ट मौके के ऊपर जहां पर के टूटने का बहुत ज्यादा इम्कान था, बचा कर ले गया अपनी रफाकत को, उसने असल में उसको परवान चढ़वाने में
एक रोल प्ले किया। बाकी तो जाहिर बहुत सारी बातें हो सकती हैं जो कि खराब करती हैं या उसको मजबूती दे सकती हैं, लेकिन मैं समझती हूँ कि उस वो अंदाज जहाँ पे अल्लाह आजमा रहा होगा, जो समझ जाता है शख्स, फिर उसके रिफाकत को परवान चढ़ाना आसान हो जाता है। जज़ाकअल्लाह जी। नाया प्लीज आप बात कीजिए। मैं छोटा सा ही पॉइंट रखूंगी इसमें। मेरे सहन में यार था कि जाहिर है रफाकत या जो भी चीज होती है वो दो लोगों पे मुश्तमिल होती है, चाहे वो दो अशखास हो, दो हस्तियां हो, और वो डबल साइडेड चीज होती है जो मेरी नजर में। उसमें दोनों को एफर्ट डालनी होती है, एक बंदा बाजू का ज्यादा एफर्ट कर रहा होता है, एक बंदा कम कर रहा होता है, लेकिन म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ जो चीज चले वो जाहिर पायदार भी होगी। और उसमें ना कॉम्प्रोमाइजेस भी बहुत ज्यादा है, सेक्रीफाइस भी बहुत ज्यादा है, लेकिन ये कि अगर वो दीन के खातिर किया जा रहा है तो फिर उसमें आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता के, और जाहिर दीन में आप तब्दीली तो कर नहीं सकते, तो फिर आप किसी हद तक नरम तरीके से बता के फिर आप पीछे हट जाए, लेकिन मर्जी मुसलत करना ये वाली चीज उसको मजीद मुश्किल कर सकती है। जज़ाकअल्लाह नायाब। साथी लिखती हैं कि अपने जज्बात और एहसासात अपनी पसंद को दूसरे की पसंद पर ज्यादा अहम ना समझना, जिद ना करना, बिल्कुल सही है। और कोई साथी जवाब देना चाहेंगी, रफाकत कैसे परवान चढ़ती है? एक साथी ने लिखा कि बगैर किसी गर्ज के मकसद के हुसूल के लिए साथ लेकर चलना। जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, जो मुझे भी समझ आता है वो यही है कि जैसे मैंने वहां बात रखी थी कि रफाकत क्या है, जो मुझे समझ आई थी वो ये थी कि मुश्तरका मंजिल का हमराही और होना रफाकत है। तो फिर जाहिर है कि जब मंजिल की बात हुई है तो सफर तो दरपेश है, फिर जाहिर है सफर होगा तो मंजिल पे पहुंचेंगे। और ये जो सफर है ये फिर यानी रफाकत का सफर, ये डेवलपमेंटल प्रोसेस है, यानी एक एक तदरीज के साथ मंजिलें तय करना है। और इस सफर के दौरान मुख्तलिफ संगे मील आएंगे, कभी कुछ खुशी के औकात भी आएंगे, लेकिन कभी मुश्किलात के और मुश्किलात और मसाइल का वक्त भी आएगा। तो उसी में मैंने बल्कि वो जो बात रखी थी कि कंपेनियनशिप स्टेम्स डीप रूट, यानी कंपेनियनशिप की जो जड़ें होती हैं वो बड़ी गहरी होती है ना, क्योंकि असल में हम मकसद, हम सफर, हम मंजिल, ये चीज इनको जोड़ देती है आपस में। और फिर इट लास्ट डिस्पाइट हार्डशिप्स एंड ब्रिंग्स कंफर्ट एंड वार्म्थ। तो दौराने सफर जो जो भी नशेब व फराज आ रहे होते हैं, फिर कंपेनियंस ने उनको मिलकर सेफ करना है, मिलकर फेस करना है ना, मिलकर फेस। जब आप के ऊपर कोई वक्त आया होता है और आप उसको मिलकर फेस करते हैं तो ये चीज आपको आपस में और जोड़ देती है। फिर आपकी जो दोस्ती होती है वो और खालिस और बगैर किसी खोट के और ज्यादा मजबूत होती चली जाती है। और इसी को फिर ये इसका जो फिर बाला बाला जो वस्फ है या बाला दर्ज है वो फिर रफाकत बन जाता है, कंपेनियनशिप बन जाता है। मुझे भी यही चीज समझ आती है कि खुशगवार हालात और ना खुशगवार हालात में भी कंधे से कंधा मिलाकर कदम बा कदम साथ चलते रहना रफाकत है। साथी ने लिखा कि किसी को गोया अपने जिस्म जान का हिस्सा मान लेना, जिस जैसे तकलीफ में अपना उस काट नहीं देते इलाज करते हैं। बिल्कुल, बगैर किसी गर्ज के मकसद के उसूल के लिए साथ लेकर चलना। बिल्कुल। एक और साथी लिखा, सर्द और गर्म एक दूसरे का मजबूत बाजू बनना, ना के तोड़ना। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा जी साथियों, अब हम अपने अगले सवाल की तरफ फिर बढ़ते हैं। दौराने टीम वर्क रफाकत के परवान चढ़ने में जहनी हम आंगी लाजिम व मलजूम है, या एक दूसरे के साथ अंडरस्टैंडिंग पैदा करके भी दिलों का ताल्लुक कायम किया जा सकता है? जाहिर है कि हम टीम वर्क में इन्वॉल्व रहने वाले अफराद हैं, तो हमें हमारे लिए जानना बड़ा अहम है कि रफाकत के परवान चढ़ने में जहनी हम आहंगी लाजिम व मलजूम है, या एक दूसरे के साथ अंडरस्टैंडिंग पैदा करके भी दिलों का ताल्लुक कायम किया जा सकता है। मेरी ख्वाहिश है कि इसका जवाब मैं तो चाहूंगी सारे पार्टिसिपेंट्स दें। जी नाया प्लीज बात कीजिए। अच्छा,
ये तो आइडियल सिचुएशन है ना कि जैसे हम मांग की भी हो और काम भी सही से चले, यही सबसे बड़ा फैक्टर होता है। क्योंकि जब हम घर में होते हैं या अपने एक माहौल में या कंफर्ट जोन जिसको कहना चाहिए इसमें रह रहे होते हैं तो कहीं टकराव नहीं होता, हर चीज स्मूथली चल रही होती है। लेकिन जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ या और खास तौर पर ऑर्गेनाइजेशन और फिर वो भी दीन की चीज को जब आप लेके दूसरों के सामने आते हैं तो फिर टकराव तो बहुत ज्यादा है। असल में उसमें फिर कमाल ये है कि अंडरस्टैंडिंग पैदा की जाए और हालात को उसमें स्मूथ किया जाए। असल में मुझे लगता है कि सारी एफर्ट ही इस चीज की। जैसा जजाकल्ला जी शकीला बात कीजिए। बस यही मैं भी कहना चाह रही थी कि अगर हम आहंगी हो तो फिर तो आसानी है ना, लेकिन इसमें भी हलूस की मुझे लगता है बहुत ज्यादा जरूरत है ना, अपने मकसद के साथ मुखलिस होना। और अगर नहीं हम आहंगी लेकिन दूसरे को अंडरस्टैंड करना कि वो भी अपने नुक्ते नजर के बाद अपने नुक्ते नजर से बात को सही कह रहा है, ये अंडरस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है। इस तरह भी काम किया जा सकता है ना ये, यानी मेरा बहुत सफा चाहता रहा था इसलिए, यानी दिलों का ताल्लुक इस तरह भी कायम किया जा सकता है अंडरस्टैंडिंग करके दूसरे को। जरूरी नहीं होता कि मैं ही सही हूँ, मैं ही सही हूँ, आपका तरीका गलत है। हर कोई अपने तरीकेकार से काम कर रहा होता है ना। जजाकल्ला शकीला जी। अफशा ने लिखा कि एक दूसरे के साथ अंडरस्टैंडिंग के साथ काम करना चाहिए। फर्क लिखती है, एक दूसरे के हालात को समझते हुए साथ चला जा सकता है अगर मकसद एक है तो। जी फरहत बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बाजी, मुझे भी ऐसे ही लगता है कि जब मकसद एक हो ना, इंसान को पता हो कि मकसद एक है, तो जिन्हें हम मांगी होती है तो वो तो यानी मैं और दूसरा फर्ज जो है हमारे जहन मिल रहे हैं, तो वो तो फिर स्मूथली हर चीज चलती जाएगी ना। टकराव तब भी पैदा होता है जब दो मुख्तलिफ लोग जो है वो मिलते हैं, एक की राय मुख्तलिफ होती है दूसरे की मुख्तलिफ होती है। लेकिन अब देखना ये है जब दोनों जो हैं वो डिफरेंट ट्रैक पे जा रहे हैं लेकिन मकसद उनका एक है, तो अब जो है उस मतलब एक अगर राय दे रहा है दूसरा राय दे रहा है तो उसको फिर हमने समझना है कि ये नहीं, इस बात पे नहीं डटे रहना कि भी मेरी बात बिल्कुल ठीक है उसकी ठीक नहीं है। जब मंजिल एक है मकसद एक है तो फिर जो है वो अंडरस्टैंडिंग जो है वो हमें पैदा करनी पड़ेगी। अंडरस्टैंडिंग खुद नहीं पैदा होती, इसको करना पड़ता है। जब हम समझेंगे थोड़ा सा कह लें कि स्पेस देंगे खुद को भी और दूसरे को भी, और हालात ऐसे पैदा करेंगे कि भाई जिद की तरफ नहीं जाना, चीज को समझना है, तो या फिर कभी ये भी हो सकता है कि जरूरी नहीं कि हर दफा मैं ही ठीक हूँ, दूसरे की बात भी ठीक हो सकती है। यानी कि बात को हम सब समझेंगे तो फिर हम जो है अपने मकसद को पा सकते हैं, और अगर हम बात को नहीं समझेंगे, अंडरस्टैंडिंग पैदा नहीं करेंगे अपने अंदर, तो फिर रास्ते जो है ना वो जुदा होने का खतरा है। जाकिर अस्सलाम। बहुत शुक्रिया फरहत। अच्छा समरी ने लिखा, एक दूसरे से अंडरस्टैंडिंग पैदा करके भी दिलों का ताल्लुक कायम किया जा सकता है। बिल्कुल। अब शाम बात कीजिए। जी जैसे अभी हम लोग रफाकत की पूरी डेफिनेशन हम लोगों ने पढ़ ली, समझ ली अच्छे से, और जैसे अभी थोड़ी देर पहले आपने भी ये बात कही कि अच्छे और बुरे हालात रफाकत में आते हैं और आएंगे, तो अच्छे और बुरे हालात की सूरत में अंडरस्टैंडिंग ही जरूरी है। अच्छे और बुरे हालात में अंडरस्टैंडिंग पैदा करके और काम को अच्छे तरीके से करना या अपने मकसद को अचीव करना कि जो हमारा मकसद है उसके ऊपर हमें फोकस करना, और उसके लिए जरूरी है कि हम अंडरस्टैंडिंग के जरिए से काम करें, क्योंकि अच्छे बुरे हालात तो मस्ट आएंगे रफाकत में। ये तो हो नहीं सकता कि सिर्फ अच्छे अच्छे ही हालात हो, मुश्किल भी आएंगी, अल्लाह ताला आजमाएंगे, जैसे बाजी मुसैया ने भी कहा कि आजमाइशें भी आएंगी, तो सब कुछ होगा, तो फिर उस सूरत में अंडरस्टैंडिंग पैदा करना जो है वो जरूरी है अपने मकसद को अचीव करने के लिए। जज़ाकअल्लाह खैर। बहुत अच्छा जवाब। जी आसिया प्लीज आप बात कीजिए। आसिया क्या आप बात कर रही हैं? आपकी आवाज नहीं आ रही।
अच्छा जब तक आसिया में ज्वाइन करती हैं, क्योंकि उनकी आवाज नहीं आ रही तो मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ साथ ही में। जी जी बिल्कुल, बात कीजिए आसिया। सॉरी बाजी, वो गलत जगह हाथ लग गया था तो बंद ही हो गया था मेरा। जी मुझे लगता है कि टीम वर्क में वैसे तो अंडरस्टैंडिंग वो जरूरी चीज है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि आपकी पहले से ही हो, तो फिर काम के दौरान भी इंसान की, जैसे जो जमात के साथी या जो हमारी तंजीम के साथी होते हैं, तो कुछ ना कुछ तो हमारी अंडरस्टैंडिंग वैसे ही होती है कामों के हिसाब से ना। लेकिन इसके बावजूद जो है वो अगर हम की सही तरह हो तो फिर तो वो काम को ही चार चांद लगा देती है ना। तो ये है कि टीम वर्क को बेहतरीन तरीके से चलाने के लिए जो है वो अंडरस्टैंडिंग जो है वो पैदा भी करनी चाहिए और अंडरस्टैंडिंग थोड़ी बहुत होनी भी चाहिए ना। इसका काम पे बड़ा असर पड़ता है, क्योंकि जब आप दो मुख्तलिफ मिजाज के लोग ऐसे जोड़ते हैं टीम वर्क में, तो वो कई दफा जो है वो उस तरह फिर काम पे असर आता है ना। तो अंडरस्टैंडिंग वैसे तो होनी चाहिए, और बल्कि मुझे लगता है कि टीम, जिन लोगों ने टीम को जोड़ना होता है उनको भी अंदाजा होना चाहिए कि, मतलब मैं तो ये ऐसे ही सोचती हूँ कि अक्सर ड्यूटीज में ऐसे लगाती हूँ कि जो उनकी अंडरस्टैंडिंग पहले से ही है ना, ताकि वो मिलके अच्छे तरीके से काम कर सके। लेकिन ये कि कभी कभी हम ऐसे भी तजर्बात हो जाते हैं कि हमारी बिल्कुल किसी के साथ नहीं अंडरस्टैंडिंग या कोई, तो उनके साथ भी हम जब काम करते हैं तो एक अच्छा तजर्बा होता है, काम के दौरान ही किसी का पता चलता है। तो मुझे लगता है कि ये अंडरस्टैंडिंग पैदा भी की जा सकती है। जज़ाकअल्लाह आसिया जी। आयशा लिखती हैं कि शैतान को मुश्किल में डालना तहम्मुल और इस्तकामत के साथ ईमान की ताकत से, इसके हर वार को खोटा करना वो तो दिन रात सिर्फ तोड़ने बखेरने और जहन्नुम में अपना साथी बनाने की कोशिश में लगा ही रहेगा। जी बिल्कुल। सौलिया बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, मेरी आवाज आ रही है आलिया जी? जी बिल्कुल साफ आवाज है, बात कीजिए। मकसद एक हो और मकसद नेक हो तो इंसान उस पर मुस्तकिल बुनियादों पर वफा के साथ ही चल सकता है, और नेक मकासिद में वफा होती है। अक्सर देखा जाता है कि जो लोग बुरे काम कर रहे होते हैं, क्योंकि मकासिद तो बुराई के भी हो सकते हैं ना, जो लोग बुरे काम कर रहे होते हैं हमेशा पहले फूट पड़ती है उनमें अपने उनके, क्योंकि उनके नजरियात नहीं मिलते होते ना, सिर्फ उनका एक एम होता है कि हमने इसको हासिल करना है, वो उनके नजरियात नहीं मिलते होते। लेकिन जहां नेक मकासिद होते हैं वहां नजरियात मिल जाते हैं। और सबसे अहम बात ये होती है कि आपके अंदर अगर मैं है कि मैं ही ठीक हूँ, हर जगह पे मैं आ जाती है ना, हम ना भी चाहें तो आ जाती है कि मैं ही ठीक हूँ, मैं ही ठीक करता हूँ, तो इंसान साथ नहीं चल सकता। हाँ, अगर ये है कि भाई आपके अंदर ये चीज आ जाती है कि आप ये समझ जाते हैं कि नेक मकासिद में बहुत सी जगहों पर इंसान को अपने आप को पीछे छोड़ना पड़ता है कि हाँ भाई ठीक है, दूसरे की बात को भी अहमियत देनी पड़ती है। मेरा ख्याल है कि हर ताल्लुक में ये चीज जो है ये आ जाती है। अल्लाह ताला हमें इस मैं से बचाने वाला बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकअल्लाह सौलिहा। एक साथी ने कमेंट लिखा कि नशेबो फरासो जिंदगी का हिस्सा है, इनसे बचते बचाते गुजरेंगे तो ही मंजिल पाएंगे। जी मुजीन बात कीजिए। अच्छा आलिया, मुझे लगता है जवाब तो बड़ा वाजे आ गया है कि सिर्फ ट्रेनिंग हम आंगी नहीं, यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग डेवलप करके भी इंसान दीन का काम असल में कर सकता है। ये वो रफाकते हैं जहाँ पे कि चलो एक कम लेवल की अंडरस्टैंडिंग भी वो करवा देती है, काम करवा देती है। मुझे लगता है इसके पीछे जो बहुत स्ट्रॉन्ग फैक्टर हमारे दिलों के अंदर होना चाहिए है इस हम आहंगी को पैदा करने के लिए भी और इस अंडरस्टैंडिंग को पैदा करने के लिए भी, वो कदर और मोहब्बत है, फर्द की कदर और मोहब्बत है। यानी इतने हालात, इतने इंसानों में से चुन के अल्लाह एक शख्स को हमारे पास लेकर आता है और हम उसकी बुराइयां ढूंढने शुरू कर देते हैं कि ये ऐसा ही ऐसा ही ऐसा है, तो असल में हम खुद अपने तालाब को गंदा कर रहे होते हैं। और मैं समझती हूँ कि स्टैंडर्ड अगर मोहब्बत का अपने अंदर रखना है अंडरस्टैंडिंग पैदा करने के लिए या फिर अमानगी के लिए, जो पीछे से बेस है आपकी, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो वाला
मामला कह लें, वाक्या कह लें कि जो सहाबी थे जिन्होंने कहा था मैं आपको अच्छा लगता हूँ कि अबू बकर, मैं अच्छा लगता हूँ कि उमर, मैं अच्छा लगता हूँ कि उस्मान, तो हर दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अबू बकर, उमर, उस्मान या जो भी थे नाम, मुझे याद नहीं सही तरह। तो उन्हें बाद में शर्मिंदगी हुई कि मैंने ऐसे सवाल क्यों किए, लेकिन उनके पीछे जो बेस थी वो ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी मोहब्बत रखते थे कि उन्हें लगता था मुझे सबसे ज्यादा करते हैं। और मुझे लगता है कि लोग टूट भी जाए ना, आपके आपके साथ अफराद टूट भी जाएं, आपकी रिफाकत ना भी हमेशा के लिए रहे, मोहब्बत नहीं खत्म होनी चाहिए। यानी ये चेक करना चाहिए कि मुझे शख्स उस फर्द के साथ मेरा दिल का ताल्लुक है कि नहीं है, एक बात। दूसरी बात मुझे लगता है कि एम्पथी जिसको कहते हैं ना, दूसरे के शूज में पांव डाल के देखना, और ये सुनने वाला बनना और एक दूसरे को एक दूसरे के शूज में पांव डाल के देखना कि वो क्या कहता है, क्यों कह रहा है, उसकी क्या हिकमत है, यानी ये चीज अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने में बहुत ज्यादा मददगार साबित होती है। जब इंसान ये समझना शुरू कर दे कि दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, वो क्यों है, तो इसके बगैर जाहिर है आप बहुत जल्दी टक्कर खाते हैं और आप इकट्ठा चला नहीं सकते हैं। ये एक वे तो है कि हम ऐसे लोगों को इकट्ठा चलाएं जो कि इकट्ठे चल सकते हैं, तो चलो आसान है, लेकिन हर दफा मिलता नहीं है ऐसा कि आपको ड्यूटीज लगाते हुए या हर जगह के ऊपर आपको ये देखना पड़े। और बात करिए जो खटपट होती है ना आपस की, ये जो छोटी छोटी खटपट होती है, ये महसूस कर रहा होता है इंसान, और ये फिर असल में मुश्किल का बायस बनती है। आपको पता है इन दो बंदों को इकट्ठे रखा नहीं जा सकता, इनसे इकट्ठे काम नहीं कराया जा सकता। तो मुझे लगता है कि कम अज कम इस लेवल से अपने आप को बाहर निकाल के रखना चाहिए कि कम अज कम इतनी अंडरस्टैंडिंग हो कि हम इकट्ठे चल सकें, कम अज कम इतनी अंडरस्टैंडिंग हो कि हम इकट्ठे चल सकें। बहुत हाई लेवल का अगर ताल्लुक और ज़हनी हमांगी नहीं भी है तो मैं बंद कर रही हूँ। अच्छा, मेरी तरफ से भी जो जवाब है वो तो मैं दूंगी, लेकिन तैबा ने आई लिखे, हम तैबा को सुनेंगे। जी तैबा, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत ही अहम गुफ्तगु अभी तक जो आई है, और उसमें मुसलसल गौर करी थी सारी चीजों के ऊपर, जिस बहन ने जो भी बात रखी है ना। मैंने जब रफाकत के लफ्ज पे गौर किया था ना, तो मुझे ये समझ आई थी कि रफाकत एक इंतहाई वसत लिए हुए लफ्ज है, यानी इसके अपने अंदर इतनी वसत है कि वो सारी बातें जो अभी हमने की है ना, वो खुद ब खुद उसके अंदर फिट हो जाती हैं अगर हम रफाकत को समझ लें। मतलब मैंने जब इसके मैं मतलब देख रही थी, तो पहली चीज ये थी कि किसी के साथ रहने का अमल, यानी रहना एक ज़ाहिर कुछ वक्ती ताल्लुक भी होते हैं और कुछ हम यानी लंबे अरसे तक कायम रहने वाले ताल्लुकात भी होते हैं, तो किसी के साथ रहने का अमल है, या जिसे आप कहें कि इसमें संगत है, हमराही है, शमूलियत है, साथ जाना है, खिदमत, हुजूरी, दोस्ती, मेल जोल, इत्तहाद, ज़हनी हम आहंगी, वफादारी, खैर ख्वाही, हमदर्दी, इमदाद, यानी आप देखिए हर चीज इसके इस एक लफ्ज के अंदर है ना। और मैं जब सहाबा की जिंदगी पे गौर करती हूँ ना, तो मुझे लगता है कि देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो लोग खास तौर पर शुरू में जुड़े और फिर जुड़ते रहे, वो जुड़ना वक्ती नहीं था। एक तो ये कि वो एक मजबूत यानी बुनियाद के साथ जुड़े थे ना, उनका अल्लाह के साथ एक ताल्लुक बना, वो ईमान लेके आए और उस वक्त उनको समझ आती थी, उन्हें पता था कि ये ईमान लाना किस बात का मुतकाजी है ना, यानी जब हम ईमान लाएंगे तो फिर उसमें खतरात भी हैं, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ भी देना है, उसमें जंगों में भी जाना है, उसमें आपने दावा भी करना है, उसमें आपने अभी मक्का में है तो आप ओपनली कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन ईमान के अंदर कदम रखने का मतलब ये था कि अपने आप को भट्टी में डाल देना ना। तो यानी सहाबा जो थे, फिर उसमें जाहिर है कि उन्हें साफ पता था कि मुश्किलात ही मुश्किलात है इस रास्ते में, लेकिन दूसरी तरफ उनके ईमान मजबूत थे, अल्लाह के साथ ताल्लुक था। मैं पढ़ी थी कि जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल होने वाला था,
तो जो आखिरी अल्फाज थे उनके वो बड़े खूबसूरत अल्फाज थे और उसमें वो यही कहते हैं कि यानी अल्लाहुम्मा फिर रफीक अल आला, ए अल्लाह तू बड़ा ही रफीक है। यानी मुझे लगा कि अगर आपने आपस में रफाकत पैदा करनी है ना तो फिर आपको अल्लाह को अपना रफीक बनाना पड़ेगा। जब हम अल्लाह के रफीक बन जाते हैं, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ताल्लुक अल्लाह के साथ था, वो ताल्लुक असल में वजह थी वो सारी मुश्किलात, वो सारे मसाइल और वो सारी चीजें बर्दाश्त करने की जो दीन के रास्ते में उनको आई ना। तो मुझे लगता है कि रफाकत असल में जुड़ी हुई है आपके आपके मकसद के साथ ना। जो अल्लाह के साथ जितना खूबसूरत ताल्लुक हम बनाते चले जाएं, ताल्लुक शायद होता नहीं है इतना मजबूत, वक्त के साथ वो ताल्लुक मजबूत होता जाता है। जब हम कुरान से जुड़ते हैं, जब हम इन क्लासेस से जुड़ते हैं, जब हम अपने अच्छे अपनी बाजियों से जुड़ते हैं, मुजयन बाजी, आलिया हैं और भी हमारे साथी हैं, खूबसूरत साथी हैं, और सबके सबसे ही हम कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शफक का बड़ा खूबसूरत साथ है, शफक हुसैन का भी हमारे सिटी में अगर देखें, शफक अदनान का भी, हमारी शाजिया जी, बड़े प्यारे साथी हैं सारे के सारे ना। मुझे एक बड़ा एक मैं छोटी सी बात बस यहाँ पे रख दूं कि मुझे वो ना अल्लाह के साथ ताल्लुक की जब मैं बात सोच रही थी तो उसमें मुझे हजरत अबू बकर और हजरत उमर का वाक्या याद आया। और आप देखें कि जब हम टीम वर्क में चल रहे होते हैं ना तो टीम वर्क एक मुश्किल चीज है, लेकिन टीम वर्क में जो चीज इस्तकामत पैदा करती है उसमें वाकई आपकी आपके अल्लाह के साथ ताल्लुक, अल्लाह का अल्लाह के दीन के लिए आप जो एफर्ट्स कर रहे हैं, जिस ये जो आप हल्का नूर से जुड़े हैं या जो आप दीन के काम से जुड़े हैं, इस काम को इस काम की वो फिक्र जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के अंदर फिक्र थी, और उसमें फिर जब हम चल रहे होते हैं तो जाहिर है कहीं पे कोई बात हर्ट कर जाती है, कहीं पे कोई बात आपकी मर्जी की नहीं होती, कहीं पर आपको कहीं इख्तलाफ पैदा हो जाता है। मुझे तो हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का भी वाकया याद आ रहा था कि जब हजरत उमर ने हजरत खालिद को माजूल किया था तो क्या उनके ताल्लुकात खराब हो गए थे, हालांकि वो कोई छोटी बात नहीं थी उनको माजूल किया जाना। और जो मैं हजरत अबू बकर और हजरत उमर के वाक्य की बात करी थी उसको पूरा तो नहीं रखूंगी, बस शुरू का कुछ पार्ट है कि हजरत अबू बकर और हजरत उमर में रंजिश हो गई, हजरत अबू बकर की जुबान से कोई सख्त जुमला निकल गया और हजरत उमर नाराज होकर उठ गए। हजरत अबू बकर खौफे खुदा से लरज उठे और उनके पीछे पीछे जो कहते चले, उमर तुम मेरे लिए खुदा से मगफरत मांगो, लेकिन हजरत उमर ज्यादा नाराज थे, उन्होंने माफ ना किया और अपने घर के अंदर जाकर दरवाजा बंद कर लिया। सदीक अकबर बारगाह नबवी में हाजिर हुए, उस वक्त उनकी हालत ये थी कि कपड़े का एक किनारा हाथ में था, जानू खुल गया था और चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तमाम वाकया बिला कमोकास्त अर्ज किया, आपने उनकी धारस बंधाई और तीन मर्तबा फरमाया, यग़फिरुल्लाह लका या अबा बकर, अबू बकर अल्लाह तुम्हारी मगफरत फरमाए। अच्छा बहरहाल ये फिर आगे भी वाकया है, लेकिन मैं सोचती हूँ कि हज़रत अबू बकर की जो हैसियत थी, जो उनका मकाम था, जो उनको अल्लाह ने इज्जत दी थी और जिस तरह से जो उनके अंदर की उनका जो ताल्लुक था तहरीक के साथ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, दीन के साथ, लेकिन क्या चीज थी, खशियत थी ना, अल्लाह का अल्लाह के सामने जवाबदेही की फिक्र थी। मैंने उमर को नाराज कर दिया, नहीं नहीं ये नहीं हो सकता, उमर मेरा साथी है, मैं उसको कैसे नाराज कर सकता हूँ। और यानी सेकंड नहीं लगाया उन्होंने कि जहां उन्हें एहसास हुआ कि मेरी कमी थी, आगे बढ़े और उन्होंने माफी मांग ली। यानी बहुत बड़ी चीज है कि मैं अपने ताल्लुक को अल्लाह के साथ कैसा पाती हूँ। और फिर एक मुझे दुआ याद आती है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल आफाफ वल गिना। गिना बहुत बड़ी चीज है, हम जो है ना तवक्कुआत बहुत रखते हैं, हम दूसरों के साथ, अपने साथियों के साथ, दीन के काम में भी चलते हुए हमारे अंदर बहरहाल कई चीजें होती हैं ना, और मुझे लगता है गिना मांगना चाहिए अल्लाह से, खूब गिना मांगे। ये गिना जो होता है ये बहुत सी चीजों को इंसान के लिए आसान कर देता है। और आखिरी चीज वो आयत है जो मुझे, जब हमने सूरत अनफाल में उस आयत को देखा था, बहुत बहुत यानी हल्का नूर की कदर भी हुई थी और समझ भी आई थी कि अल्लाह ने हमें इन लोगों में शामिल किया है, बहुत बड़ी बात है। सूरत अनफाल की आयत है,
जिन लोगों ने ईमान कबूल किया और हिजरत की और अल्लाह की राह में अपनी जानें लड़ाई और अपने माल कपाए, और जिन लोगों ने हिजरत करने वालों को जगह दी और उनकी मदद की, वही दरअसल एक दूसरे के वली हैं। रफाकत में असल में विलायत खुद ब खुद आ जाती है ना। तो ये हम लोग जो दीन का काम करने के लिए जुड़े हैं, हम जो इस वक्त तंजीम से हमने चीज़ को समझना शुरू किया था, तंजीम और तरबियत और दावा, और अब हम रफाकत में हैं, तो असल में हम सिर्फ एक बुनियाद है हमारी, सिर्फ एक बुनियाद। मेरा और आपका, हम में से किसी का कोई रिश्ता नहीं है एक दूसरे के साथ, कुछ लोगों का होगा भी, लेकिन हम मेजॉरिटी असल में सिर्फ अल्लाह के नाम पर एक दूसरे से जुड़े हैं। और कुरान इस रिश्ते को बहुत खूबसूरती के साथ विलायत का रिश्ता कहता है। तो मुझे बस ये समझ आती है कि जहाँ पर इस चीज़ की सेंस होगी ना, समझ होगी, हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों कर रहे हैं, हम किसके मिशन को लेके चल रहे हैं, हमारी हमारा ये टीम वर्क किसकी खातिर है, हम यहाँ मिलकर बैठे हैं तो किसके लिए सीख रहे हैं, हम करना क्या चाहते हैं, तो इंशाल्लाह ताला ये रफाकतें फिर विलायत भी बनेंगी, और ये खूबसूरत ताल्लुक हैं जो फिर वही बात है कि आखिरत की रफाकत है ना, ये दुनिया की रफाकत नहीं है, उसमें फिर हमारे अंदर वसतें भी आएंगी, दरगुजर भी आएगा। और मुझे लगता है कि वो सारी ज़रूरियात जो टीम वर्क के लिए होती हैं, वो इंशाल्लाह खुद ब खुद पैदा होंगी। मैं बंद कर रही हूँ। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा तैयबा जी, अहम गुफ्तगू थी आपकी तरफ से। साथियों ने जो कमेंट्स लिखे हैं चैट बॉक्स में वो भी पढ़ देती हूँ। यहाँ से शुरू करती हूँ कि समरीन ने लिखा कि माफ करता चला जाए, दरगुजर करता चला जाए, अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद करता। आयशा लिखती हैं कि नूर के मेंबर के ख्वाहां को तो बहुत बुलंदी का सफर करना है, और इसके लिए बहुत कुछ नीचे की तरफ धकेलना पड़ेगा। बिल्कुल। राबिया लिखती हैं कि बेशक मुख्तलिफ हालात हों, लेकिन अगर मकसद अल्लाह की रजा हो, जन्नत का हुसूल हो, तो सब काम आसान हो जाते हैं। दिलों में ना तो तंगी आती है, ना दिल बुरा, ना दिल बुरा होते हैं, और रफाकत आसान हो जाती है। बिल्कुल। किरण ने लिखा कि अगर ये समझ आ जाए कि हम किसके लिए और क्यों जुड़े हैं, तो ताल्लुक कैसे भी हो, इंसान के लिए ये चीज मैटर नहीं करती, वो अपने मकसद के लिए चलता रहता है। फर्क लिखती है, गुलाब बनना है जो कांटों के अंदर भी मुसलसल खुशबू बिखेरता रहता है, और दिल को सुकून देने वाला और माहौल को खूबसूरती बख्शने वाला होता है। एक साथी ने लिखा कि जो मखलूक को अल्लाह का कुंबा जान ले, समझ ले, इसके लिए अफ़ो दरगुजर आसान हो जाता है। बिल्कुल। और एक साथी लिखती है कि दीन की जितनी ज्यादा समझ और मोहब्बत होगी, दूसरों के साथ दरगुजर और अफू करना इतना ही आसान होगा। बिल्कुल ऐसे ही है। और अजी साथियों, मेरी तरफ से भी जो जवाब है वो ये है कि चूंकि हमारा सवाल ये था ना कि दौरान टीम वर्क रफाकत के परवान चढ़ने में जहनी हमांगी लाजिम व मलजूम है, या एक दूसरे के साथ अंडरस्टैंडिंग पैदा करके भी दिलों का ताल्लुक कायम किया जा सकता है। तो जो जब मैंने खुद इस सवाल पे गौर किया, तो मुझे समझ आया कि हम आहंग होना, जहनों का हम आहंग होना, ये तो मतलब बड़ी नेमत है अल्लाह की तरफ से। जो मैंने थोड़ी देर पहले आपके सामने कहा था कि मेरे लिए रफाकत को अगर हम अंग्रेजी में उसको तर्जमा करें तो कंपेनियनशिप है, जो फ्रेंडशिप से बाला है ना। और उसमें एक मैंने जुमला बोला था कि कंपेनियंस आर ऑलवेज टुगेदर इन रिदम विद मैचिंग वेवलेंथ, यानी जो रफाकत में अगर जहनी हा मांगी है, तो इसका मतलब है कि आप एक ऐसे रिदम में, आप एक ऐसे मेलोडी में है कि जिसमें आपके जहन हम आहंग है। जैसे अगर आप अपने तस्वुर में दरिया या समुंदर की लहरें लेकर आए, तो वो जैसे लहरों, एक जैसी लहरों का बहते चले जाना, तो वो तो बड़ा खूबसूरत मंजर है। लेकिन हम अच्छी तरह से जानते हैं कि दरिया और समुंदर में भी तमाम लहरों का जो वजूद है वो एक जैसा नहीं होता। कुछ छोटी लहरें होती हैं, कुछ बड़ी लहरें होती हैं, कुछ तूफानी लहरें होती हैं, कुछ मध्यम लहरें होती हैं। तो यानी ये तो बाकी नेचर में भी बिल्कुल एक आहंग पर चलते रहना, इसके अंदर भी बहरहाल फिर फर्क है, वैरायटी है, वर्सटैलिटी है। अब मैं इसी बात को अगर लिटरेचर से शेयर करूं, तो मेरे पास किताब है इस वक्त तहरीक इस्लामी एहदाफ मसाइल हल, खुर्रम मुराद साहब की ही है, मैं इन्हीं को अक्सर कोट करती हूँ। मुझे लगता है कि बात को समझने के लिए कि यानी जहनी हमांगी तो एक नेमत है,
लेकिन बहरहाल नेचर में भी और इंसानों में भी फर्क होता है, तो ये नेमत मिल भी सकती है और मुमकिन है कि हमें अंडरस्टैंडिंग ही पैदा करनी पड़े। आपने लिखा एक जगह कि दो इंसान कभी भी बिल्कुल एक जैसे नहीं होते, जिस तरह के हम देखते हैं। जब मिल्लत और मिजाज मुख्तलिफ, इफ्तदाद इत्तबा मुख्तलिफ, सलाहियत और इस्तेदाद मुख्तलिफ, अंदाज व अतवार मुख्तलिफ, तालीम व तरबियत मुख्तलिफ, माहौल व माजी मुख्तलिफ, सोच समझ और राय मुख्तलिफ, मकासद और आरजुएं मुख्तलिफ, तज्जिया व तावील, बयान व कलाम मुख्तलिफ, अंदर व बाहर की दुनिया मुख्तलिफ, शक्ल और रंग मुख्तलिफ, यहाँ तक के उंगलियों की लकीरें भी तमाम इंसानों की मुख्तलिफ हैं। इस तरह से मुख्तलिफ दो इंसानों को एक शिराजे में मुंसलिक करना, मुंसलिक रखना, एक राह पर और एक मंजिल की तरफ गामजन रखना, इनकी इस्तेदाद और सलाहियत को बुरुए कार लाना, इनकी कमजोरियों और गलतियों का अजाला करना, इनको एक दूसरे के साथ जोड़ना और सारे इख्तलाफात और नागवारियों और इफ्तराक के भरपूर मौके के बावजूद जोड़े रखना, ये कोई आसान काम नहीं, बल्कि शायद दुनिया के मुश्किल तरीन कामों में से एक काम है। ये काम कोह कनी करके जुए शीर लाने से कम नहीं। जुड़ना और जुड़े रहना पहाड़ उठाने से ज्यादा गिरा है, और बिखर जाना पलकते झपकते का काम। इसके बावजूद अगर इतने मुख्तलिफ नौ इंसान मुश्तमा हो जाते हैं, तंजीम के शिराजे में मुंसलिक हो जाते हैं, इज्तमा व तंजीम के बल पर इतने बड़े बड़े और मुहैर अल-अक़ूल कारनामे सर अंजाम दे लेते हैं, तो ये यकीनन अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है। अगर ऐसा होना मुमकिन ना होता तो इंसानी जिंदगी की गाड़ी एक लम्हा भी ना चल सकती। बल्कि अगर दो बिल्कुल मुख्तलिफ इंसान यकजा होकर एक घर बनाने का काम ना कर पाते तो इंसानी जिंदगी की बका नामुमकिन थी। इंसानों में खुदा के पैदा करदा इख्तलाफ ही की वजह से ये इम्कनात पैदा हुए कि एक और एक मिलकर 11 बन जाए, एक और एक मिलकर सिर्फ 2 बन जाने पर ही कनात कर जाए, या अगर वो एक दूसरे की नफी करना और टांग खींचना शुरू कर दें तो एक मिलकर 0 या 0 से भी मावरा कोई मनफी अदद होकर रह जाए। ये मुख्तलिफ इम्कनात हर जमाने में, हर वक्त, हर सतह पर, हर नौयत और हर पैमाने की इज्तमाईत में जहूर पजीर होते देखे जा सकते हैं। खानदानों और कौमों में, बड़ी बड़ी जमातों और तारीख के मुख्तलिफ अदवार में, इस्लाम के सदर अव्वल में, खुद जमातों के मुख्तलिफ अदवार में भी इनका मुशाहिदा बआसानी किया जा सकता है। मैंने इसको इस तहरीर को इसलिए कोट किया कि यानी मुझे फिर समझ आई कि जहनी हम आंगी मिल जाए तो नेमत है, नहीं तो फिर अंडरस्टैंडिंग पैदा करना हमारे लिए नागुजीर है। एक खानदान चलाने के लिए भी नागुजीर होता है, एक टीम वर्क चलाने के लिए भी नागुजीर है। ठीक है साथियों, अब हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल ये है कि अगर दिलों का ताल्लुक ना बने तो जद्दोजहद पर क्या असर आता है। वैसे तो मैं आखिर में जवाब देती हूँ, लेकिन यहां मैं पहले जवाब देना चाहूंगी कि जद्दोजहद फेल हो जाएगी। अब और कोई साथी जवाब देना चाहे? समरीन समरीन क्या आप बात कर रही हैं? आपका माइक ऑन है, आपकी आवाज हमें नहीं आई। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका ये जो आप मेरे पास लिखा हुआ है, अगर दिलों का ताल्लुक ना बने तो जद्दोजहद पर लाजमन असर पड़ता है, कश्मकश पैदा होती है, कशीदगी पैदा होती है, जहनी तनाव पैदा होता है, जद्दोजहद या जो गोल है उसे हम अचीव नहीं कर सकते और उसके नतीजे में जद्दोजहद के लिए कोशिशें सब नकारा हो जाती हैं। जी मेरे पास यही। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत जामे जवाब समरीन की तरफ से। और कोई साथी? जी मुजयन बात कीजिए। मैं बस जरा मुख्तसर सी बात करूंगी, मेरे जरा बोलना मुश्किल है सर। मैं इसको इस एक अगर सिनेरियो में देखू ना, तो आप देखें कि
दो अफराद बड़ी मुश्किल से कहीं पे दीन के काम के लिए जमा हो, आपस में टीम वर्क करें या जो भी उनकी आप रिफाकत कह लें उनकी हो, और वो आपस में ही टूट जाए, तो आप देखें कि वो कितना बड़ा लॉस है ना फिर। और इसमें शैतान भी एक रोल प्ले कर रहा होता है तोड़ने के लिए कि ये टूटे, और दूसरा जो आपकी मुखालिफ कुवतें हैं उनको भी हंसने का और शुक्रगुजारी का मौका मिलता है कि चलो अच्छा हुआ टूट गए आपस में, ये चलने वाली चीज थी ही नहीं। तो मुझे लगता है कि इससे बड़े दुख की बात फिर कोई नहीं है कि आप जमा हो एक दूसरे के साथ, बड़ी मुश्किल से आपकी आपकी हम आंगी या रिफाकत डेवलप हो और फिर आप उसको तोड़ दें, तो फिर इससे बड़ा लॉस मैं समझती हूँ और कोई नहीं है, क्योंकि इसके बगैर फिर चल ही नहीं सकता ये दीन का काम, ये तो है ही टीम वर्क ना, ये तो है ही इज्तमाइयत, तो वो चल नहीं सकती है। मैं बस बंद करने वाली हूँ। जज़ाकअल्लाह जी। शकीला बात कीजिए। इसके लिए हमें पिछला पॉइंट जो सवाल था कि यानी अगर हम हमारी रफाकत में किसी भी टीम के लिए या एक घर के लिए, या अगर हम आहंगी नहीं है उससे भी जो मोहब्बत पैदा होनी थी वो भी नहीं हुई, और अंडरस्टैंडिंग की कोशिश के बावजूद भी अगर दिलों का ताल्लुक कायम नहीं हो सका तो वो आगे चलना फिर मुश्किल हो जाता है, और ये किसी भी जिंदगी को आगे चलाने के लिए या फिर या तो बहुत ज्यादा एक किसी एक को मेरा ख्याल बहुत ज्यादा कुर्बानी देनी पड़ती है, तो जिंदगी का सफर भी या आपस की किसी टीम वर्क भी बहुत मुश्किल हो जाता है, तो बड़े दुख की बात है। इसको किसी भी तरह मिल के हल करने की कोशिश करनी चाहिए, या फिर रफाकत कोई अपनी अपनी देख ले बंदा कैसे काम को आगे लेके चलें, अगर मकसद काम को आगे लेके चलना है तो रफाकत बदलें या जैसे भी करें मकसद आगे होना चाहिए। जज़ाकअल्लाह। अजीज साथियों, अब हम बढ़ते हैं अपने आखिरी सवाल की तरफ, और वो है कि मौजूआत खैरख्वाही, इसार, अदल, एहसान, रहमत, अफू, एतमाद, कदरों कीमत का एहसास, हकूक में दस्तराजी, जिस्मों जान का तहफ्फुज़, बदकलामी और बुरा भला कहना, गीबत, चुगलखोरी, आर दिलाना और तजस्सुस, क्या ये वामिल रफाकत को, अंडरस्टैंडिंग को, दिलों के ताल्लुक को, जद्दोजहद को कामयाब बनाने या नाकाम बनाने में अपना किरदार अदा करते हैं? दराए मेहरबानी वाजे अमली मिसालें देकर वजाहत से अपना मुद्दा बयान कीजिए। जो साथी भी जवाब देना शुरू करना चाहें प्लीज आए लिखिए। क्या ये अवामिल रफाकत को, अंडरस्टैंडिंग को, दिलों के ताल्लुक को, जद्दोजहद को कामयाब बनाने या नाकाम बनाने में अपना किरदार अदा करते हैं? बराए मेहरबानी वाजे अमली मिसालें देकर वजाहत से अपना मुद्दा बयान कीजिए। क्या सवाल मुश्किल है? मुझे कोई आई लिखा नजर नहीं आ रहा। बाहर कैफ एक आय नजर आया। अच्छा, मजीद भी आगे अल्हम्दुलिल्लाह। जी सोलिया प्लीज बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे, मतलब मेरा इस पर एक सवाल है कि कैसे हम किसी की हिबत करके, बदकलामी करके, किसी की चुगलखोरी करके, ये चीजों से कैसे किसी ताल्लुक को बचा सकते हैं? ये तो वो बात हो गई ना कि हम सूखे पत्ते रखें और इर्द गिर्द आग जला दें और ये भी चाहें कि वो ना जले, कैसे मुमकिन है? ये नहीं हो सकता। हम कभी भी ये हरकत करके अपने करीबी ताल्लुकात को भी नहीं बचा सकते। हल्का तो चले, कहते हैं ना एक बहमी रफाकत का एक प्लेटफॉर्म होता है भाई, यहाँ पे डिफरेंट लोग होते हैं और डिफरेंट थॉट्स होती हैं, डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज होते हैं, लेकिन एक घर में रहते हुए भी अपने बहन भाइयों के साथ भी इख्तलाफात हो जाते हैं,
ससुराल के रिश्तों में तो खैर होते ही हम इतना लचक ही नहीं रखते, होते इख्तलाफ आते हैं, लेकिन बहरहाल रखनी चाहिए लचक। लेकिन एक जगह, एक प्लेटफॉर्म पर, एक इदारे में काम करते हुए जब हम एक दूसरे को जानते भी नहीं, यानी कि बाय फेस भी नहीं देखा होता, मुलाकात भी नहीं होती और हम लोग रिश्तेदार भी नहीं होते, तो कैसे हम ये गलत हरकत करके रिश्तों को बचा सकते हैं, इस ताल्लुक को बचा सकते हैं? रफाकत तो मैंने अभी लिखा भी था कि एक ऐसा आईना है कि जिसमें अपना अक्स दिखाई देता है। अब ये तो हमारे ऊपर है ना कि हम खूबसूरत बन जाएं। देखें, दिखाई देने में और बन जाने में बहुत फर्क होता है। हम खूबसूरत बनकर इस आईने के सामने आए, अंदर से अपनी गलाजत को खत्म करके सामने आए तो ही खूबसूरत लगेंगे। खूबसूरती इस ताल्लुक की या किसी भी रफाकत की खूबसूरती इखलास में है। कोई भी ताल्लुक किसी प्लेटफॉर्म पे हो, घर में हो, कहीं पे भी हो, तो इन चीजों के साथ हम ताल्लुकात को डेवलप नहीं कर सकते। हाँ, आग लगा सकते हैं और वैसे हम आग लगाने में माहिर लोग हैं। अल्लाह ताला माफ करे। अस्तग़फिरुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। जी फरहत, बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं भी सोला जी की बात को आगे लेके चलूंगी कि ये सारे जितने भी आपने सवाल रखा ना, कि ये अवामिल जो हैं नाकाम कामयाब बनाने या नाकाम बनाने में अपना किरदार अदा करते हैं, तो मैं समझती हूँ कि ये कामयाब बनाने में भी और नाकाम बनाने दोनों में करते हैं ना। यानी अगर हम इशार करते हैं तो हम, यानी ये सारे अवामिल हम करते हैं जो कि हमें एक दूसरे से, एक दूसरे की कह लें कि दिलों में इज्जत बढ़ाने का सबब बनते हैं ना। यानी इशार करते हैं, अदल करते हैं, एहसान करते हैं, जो जो हमें अल्लाह ताला ने कहा हुआ है कि जो एक इंसान का दूसरे इंसान के ऊपर हक है ना, उसको हम अगर अच्छे तरीके से पूरा करते हैं तो फिर ज़ाहिर है ये कामयाब होगा ना। अगर और अगर इसमें हम डंडी मारते हैं, चाहे वो कोई आला पैमाने की है, बहुत बड़े पैमाने पे है, या फिर कुछ बहुत छोटे पैमाने पे है ना, तो फिर वो जो है वो उसको ज़ाहिर हम नाकाम बनाने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। इसकी मिसाल ये है कि अगर मैं देती हूँ कि एक खानदान को चलाने के लिए, जैसे कि एक मियां बीवी की मिसाल ले लेते हैं ना, जैसे हम आपने भी कहा कि दो मुख्तलिफ जहनों के लोग जो है जब इकट्ठे होते हैं निकाह के बोल में, एक ऐसी ताकत होती है कि अल्लाह ताला उसमें मोहब्बत पैदा कर देते हैं, लेकिन उनके जहन जो होते हैं वो एक का बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, कब बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, लेकिन वो एक जगह पे एक छत के नीचे रह रहे होते हैं। तो वो फिर अपने रिश्ते को कामयाब तभी बना सकते हैं जब वो उसके अंदर लचक पैदा करेंगे, यानी उसके उसको स्पेस एक दूसरे को देंगे, एक दूसरे की बात को समझेंगे, अगर अंडरस्टैंड नहीं भी कर रहे फिर भी करेंगे, कंप्रोमाइज़ करेंगे, अपनी अपनी ज़ात के ऊपर दूसरे को फोकियत देंगे कि चलो खैर कोई बात नहीं, चलो है ही ऐसे नहीं तो ऐसे ही सही, तो फिर तो वो उस रिश्ते को लेके चलेंगे, चल पड़ेंगे, वो रिश्ता निभेगा। लेकिन अगर एक फरीक और दूसरा फरीक जो है अपनी अपनी जात पे अटा रहेगा, अड़ा रहेगा, कहेगा कि नहीं, यानी अगर मर्द कहता है कि वो उसकी ही हर बात पूरी हो तो तब भी थोड़ी उसमें दरार पैदा होगी, और अगर औरत कहती है कि बस वो, यानी कि मैं ही क्यों हर दफा पिछती रहूं, वो अड़ जाती है तो फिर भी उसमें दरार पैदा होगी। यानी ये सारे अवामिल जो हैं इसको अगर हम देखा जाए तो इत्तदाल के पैमाने में अगर हम लेके चलते हैं तो फिर भी जो है वो कुछ गुंजाइश निकल सकती है। यानी हर चीज को हमने देखना है कि हम उसकी एक लिमिट होती है ना, कि उसकी उसको हम क्रॉस तो नहीं कर रहे, यानी एक दूसरे को लेके चलेंगे, जब कभी एक फर्द करेगा कभी दूसरा करेगा तो फिर जो है वो उसको कामयाब लेके चलेंगे। अगर टीम वर्क को देखें तो बस दफा क्लैशेस आ जाते हैं, बस दफा इंसान की दिल दुख जाते हैं, कुछ बातें ऐसी हो जाती हैं, लेकिन अगर उसको वक्ती तौर पे दुख होता है मैं समझती हूँ, लेकिन अगर हम उस चीज को लेके बैठे रहेंगे तो फिर हम कभी भी आगे नहीं चलेंगे। हाँ, उस वक्ती कह लें कि फेस से हम गुजर जाएंगे तो फिर हम अल्लाह की खातर अगर तो हम अगर दुख है दिल तो माफ कर देते हैं, या फिर कह लें कि दिल तंग हुआ है लेकिन फिर टाइम कुछ अरसा गुजरा है या कुछ वक्त गुजरा है तो फिर हम उस चीज़ को छोड़ देते हैं कि चलो है रहा कोई बात नहीं, हो जाता है ना, तो फिर हम उस चीज़ को आगे लेके
चलेंगे, अगर हम उसी पर ही अड़े रहेंगे तो फिर हम एक कदम भी आगे नहीं जा सकेंगे। पता नहीं मेरा जवाब कहाँ से कहाँ चला गया। जज़ाकअल्लाह अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकअल्लाह फरहत जी। नौशीन बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा वैसे आज अहमद ने फैसला किया कि क्लास खत्म करा के सोना है, तो सोया नहीं है। मैं भी थोड़ी डिस्टर्बेंस हो। मैं सबसे पहले तो आज मैं वही टेक्स्ट पढ़ना चाह रही हूँ, छोटा ये इतना लंबा नहीं मैं पढ़ती हूँ, और इसलिए बस पढ़ना चाह रही थी कि मैंने कुछ शायद 3-4 साल पहले ये पढ़ा था, कहीं नज़र से गुजरा था, तो बहुत सी चीज़ें समझा के गया था जमात के हवाले से, रफाकत के हवाले से, और कहीं ना कहीं ये इस पूरे जो आज चीज से हम गुजर रहे हैं उससे रिलेट करता है। तो मुझे था ये रखूँ और फिर इंशाल्लाह एक आधी बात और है वो रखूँगी। एक शख्स अपने दोस्तों की महफिल में बाकायदगी से शरीक होता था, अचानक किसी इतला के बगैर इसने आना छोड़ दिया। कुछ दिनों के बाद एक इंतहाई सर्द रात में इस महफिल के एक बुजुर्ग ने उससे मिलने का फैसला किया और उसके घर गए। वहां उसने उस शख्स को घर में तन्हा एक आतिशदान के सामने बैठा पाया जहाँ रोशन आग जल रही थी। माहौल काफी आरामदेह था। उस शख्स ने मेहमान का इस्तकबाल किया, दोनों खामोशी से बैठ गए और आतिशदान के आसपास रक्स करते शोलों को देखते रहे। कुछ मिनट के बाद मेहमान ने एक लफ्ज कहे बगैर जलते अंगारों में से एक का इंतखाब किया जो सबसे ज्यादा चमक रहा था, उसको चिमटे के साथ साइड पर रख दिया और फिर बैठ गए। मेजबान हर चीज पर ध्यान दे रहा था। कुछ ही देर में तन्हा अंगारे का शोला बुझने लगा। थोड़ी ही देर में जो पहले रोशन और गर्म था, कोयले के काले और मुर्दा टुकड़े के सिवा कुछ नहीं रह गया था। सलाम के बाद से बहुत ही कम अल्फाज बोले गए थे। रवानगी से पहले मेहमान ने बेकार कोयला उठाया और उसे दोबारा आग के बीच रख दिया। फौरी तौर पर उसके चारों तरफ जलते हुए कोयलों की रोशनी और हरारत ने उसे दोबारा जिंदा कर दिया। जब मेहमान रवानगी के लिए दरवाजे पर पहुंचा तो मेजबान ने कहा, आपकी आमद का और आपके खूबसूरत सबक के लिए शुक्रिया, मैं जल्द ही आपकी महफिल में वापस आऊंगा। महफिल क्यों बुझ जाती है? बहुत आसान जवाब है, क्योंकि महफिल का हर मेंबर दूसरों से आग और हरारत लेता है। ग्रुप के मेंबरों को याद रखना चाहिए कि वो शोले का एक हिस्सा है और हम सब एक दूसरे की आग को रोशन करने के जिम्मेदार हैं, और हमें अपने दरमियान इत्तेहाद को कायम रखना चाहिए ताकि मोहब्बत की आग वाकई मजबूत, मौसर और देरपा हो और माहौल आरामदेह रहे। ग्रुप भी एक फैमिली की तरह है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कभी कभी हम कुछ पैगामात से नाखुश और नाराज होते हैं। जो बात अहम है वो ये है कि इस ताल्लुक को कायम रखना है। हम यहाँ एक दूसरे की खैरियत से आगाह रहने के लिए, ख्यालात का तबादला करने या महज ये जानने के लिए हैं कि हम तन्हा नहीं हैं। दूसरों से हरारत लें और अपनी हरारत से दूसरों को मुस्तफीद करें और शोले को जिंदा रखें। बस वैसे ही रफाकत की बात आई ना तो मुझे ये याद आ गया था। और अगर क्वेश्चन की ये बात करूँ लास्ट वाले की, तो जितनी भी यहाँ पे ये चीज़ें अवामिल दिए गए हैं, ऑफ कोर्स पहला तो यही जवाब है कि बिल्कुल इनकी ज़रूरत है कामयाब बनाने के लिए किसी भी जिद्दोजहद अंडरस्टैंडिंग को। उससे मुझे ये समझ आ रही थी कि एक तो अगर हम देखें कि इंसान की फितरत जो है, जितने भी हमने पॉजिटिव चीज़ें पढ़ी हैं, ये सार अदल एहसान रहमत एतमाद कदरों कीमत का एहसास, ये सब चीज़ें हमारी फितरत में है कि हमें अच्छी लगती हैं। जहाँ ये वाले रवैये होते हैं वहाँ हमारा जुड़ने को, उधर मिलने को, दोस्तियाँ करने को, उधर ही उस माहौल में दिल जाता है। और जो दूसरी सारी नेगेटिव चीज़ें हैं वो जब भी हमारे साथ होती हैं किसी भी माहौल में, जमात में, फैमिलीज में, दोस्तियों में, तो हमारा दिल चाहता है कि हम वो छोड़ दें या हमारा दिल बुरा हो जाता है उनसे, है ना। तो वो रफाकत तो फिर वहाँ कायम ही नहीं रह सकती है। उसमें आपने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल का कहा था, तो मुझे लगता है अभी शायद बात की थी फरहत ने कि कभी ऐसी हो ही जाती हैं बातें, मुझे लगता है नहीं। हम जब चल रहे होते हैं, जिस तरह बाजी की शायद बात थी शुरू में कि हमारा जो ताल्लुक इस तरह से जुड़ा है, मतलब एक दो लोग नहीं है जमात में, हमारे कितने लोग हैं और हर एक का मिजाज डिफरेंट है, हर कोई जो है मुख्तलिफ अंदाज से चलता है। कई दफा ये मैंने देखा है कि सिंसेरिटी लेवल जमात से सबका बहुत ज्यादा है, लेकिन आपस में तो मतलब तरीका अलग होगा और बात या सोच थोड़ी सी डिफरेंट होगी, कि ये हर एक अपनी सोच ठीक लग रही होती है, अपना तरीका ठीक लग रहा होता है, तो वहाँ बहुत मुश्किल हो जाता है। तो उस वक्त मुझे लगता है कि फिर अगर हम इन चीजों को, एक मिनट अहमद,
उस वक्त अगर फिर हम इन चीजों को इग्नोर करके चलते हैं, ये सारी जो चीजें हैं, तो उसमें फिर मकसद वही आ जाता है, शायद बात आती रही है पहले भी, कि मकसद अगर हमारे सामने रहेगा तो फिर हम उसको छोड़ सकते हैं ना। और उसमें अपनी जो एग्जांपल अभी रखना चाह रही थी कि हम जब चल रहे होते हैं तो रोजाना ही, मुझे तो लगता है रोजाना ही, शायद यहाँ रोजाना नहीं तो हर थोड़े दिन बाद जरूर कोई ऐसी बात हो जाती है जो लगता है कि नहीं ये मतलब जो है ये कैसे हो गया है, या ये किसी साथी ने कैसे कह दिया, या ये क्यों कहा है ना, ये तो ठीक नहीं लग रहा हमें अपने, कई इंसान कहता है शायद मेरे एक्सपीरियंस मेरा है तो उस हिसाब से मुझे तो ये ठीक लग रहा, ये नया है, या ये चीज जो है ये डिफरेंट एंगल से आ गई है और मुझे उसकी समझ नहीं आ रही। उसमें ये बात रखूंगी कि अभी कुछ थोड़ी देर पहले ही मेरा एक साथी के साथ बात हुई तो थोड़ी सी आपस में मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग्स ही होती है ना, तो उसमें फिर हमने ये समझा कि जब कोई चीज आती है तो मुझे लगता है सबसे पहले कि हम रिएक्ट कर जाते हैं, कोई भी फर्ज करें बात हुई है, जैसे मैंने किसी को यही सुन लिया है कि मेरे पीछे उसने कोई बात की है ना, गइबत की है मेरी, या कोई ऐसी चीज है, या मेरे साबिर से पूछा नहीं, या तजस्सुस किया मेरी चीज का, तो हम फौरन रिएक्ट कर देते कि ये तुमने कैसे कर दिया ना, ये क्यों हो गया, ये तो सही बात नहीं है। तो मुझे लगता है कि उसमें फिर वही बात है हमारे सीखने की, कि हम सीखें इस चीज को कि हमने इस ताल्लुक को मजबूत कैसे बनाना है। पहले हम रुकें, सोचें, समझें और फिर उस चीज को दो मतलब पहलू मुझे समझ आते हैं कि एक तो वही बात है फोदर गुजर के ठीक है चलो कर दिया कोई बात नहीं ना, और दूसरी ये वाली चीज के आगे अगर मैं इस चीज को प्लेटफॉर्म पे रखती हूँ तो अगर तो उसका फायदा है तो हम आपस में बैठें उस चीज को मिसअंडरस्टैंडिंग को खत्म करें और बात कर लें, अगर हमें फायदा नजर नहीं आ रहा है तो फिर वही बात है छोड़ देने वाली चीज ना। तो बहरहाल काफी सारी यही पॉइंट्स है, असल चीज वही है कि दिलों का ताल्लुक तो तभी कायम होगा, और वो दिलों का ताल्लुक कायम करना, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना, सब चीज जो है वो अगर इसलिए होगी कि हाँ हमने इस जिद्दोजहद को जो हम लेके चल रहे हैं जिसका मकसद जो है वो हमें पता है कि हम किस लिए इकट्ठे हुए हैं, तो फिर हमें वो नहीं मतलब फिर बाकी सारे जो वामिल है ना उनको मुझे लगता है पकड़ने में आसानी हो जाएगी। बस थोड़ी बहुत ना मेरी बात इधर उधर हो गई है, अहमद पे तवज्जो चली गई थी। जज़ाकअल्लाह खैर, जज़ाकअल्लाह खैर कसीरा नौशीन। जी अफशां प्लीज आप बात कीजिए। जी मैं थोड़ी सी मेरी बातें शायद इधर उधर ही हो जाए, जैसे टूटी फूटी बातें आप लोग जोड़ लीजिएगा उनको। अच्छा ऐसा है कि मैं जब ये क्वेश्चन पढ़ रही थी या समझ रही थी, कोशिश कर रही थी इसको समझने की, तो मैं उस टाइम सोच रही थी कि बचपन में जब कभी ऐसे बहन भाइयों में हमारी ऐसे किसी वजह से लड़ाई हो गई, उस वक्त क्या होती थी बचपन में, किस बात पे लड़ाई, चीज ले ली, इसने चीज ले ली, मेरी बुक ले ली या मेरी बुक फाड़ ली इस चीज में या किसी और बहस में। तो मेरी अम्मी हमेशा एक बात कहा करती थी कि अगर जिसकी गलती होती थी ना उसको जरूर ऐसे समझाती थी कि अपने आप को जरा उस जगह पे रख के सोचो, अगर तुम्हारे साथ ऐसा हो तो कैसा लगेगा। तो हम लोगों को ये सारे जो इतने सारे आपने नेगेटिव अवामिल लिखे हैं क्वेश्चन ने, तो इन सारे नेगेटिव अवामिल को अगर हम अपने ऊपर अप्लाई करें कि अगर मेरे साथ ऐसा हो, कोई मेरी गइबत कर रहा है, कोई मुझे गालियां दे रहा है, कोई मुझे बुरा भला कह रहा है, तो मुझे कैसा लगेगा। ये तो जो है कितनी भी जो है स्ट्रांग हो रफाकत तो स्ट्रांग मतलब होती ही है, लेकिन यह है कि फिर भी ये चीजें जो हैं, ये नेगेटिव अवामिल जो हैं, वो उन रफाकतों में, उन अंडरस्टैंडिंग में और दिलों में दरार जरूर डालते हैं। मतलब ये चीजें जो हैं, ये सारे नेगेटिव अवामिल जो हैं, ये उन चीजों को तोड़ने वाले। तो मैं तो यही कहूंगी कि हमें हमेशा जो है अपने आप को उस जगह पे रख के सोचना चाहिए कि अगर जैसे अल्लाह ताला ने हर इंसान में सेल्फ रिस्पेक्ट जो है वो बदियत कर दी है, तो हर इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट है, हर इंसान अच्छाई बुराई को समझता है। हम लोग बेशक जो है हम लोग सब अच्छाई बुराई को समझते हैं, जो लोग गलत कर रहे हैं वो भी समझते हैं कि ये चीज अंदर से दिल में जो होती है ना, जो कहना कि फितरत वाली बात जैसे अभी नौशीन जी ने की, कि वो दिल में बात होती है कि हाँ ये गलत हो रहा है, लेकिन हम कर क्यों रहे हैं गलत, हम जिद में कर रहे हैं गलत। तो ये चीजें जो है, ये सारे नेगेटिव अवामिल जो हैं, ये जो है एक बुनियाद को या एक रफाकत को या एक अंडरस्टैंडिंग को तोड़ने के लिए
मैं कहती हूँ कि काफ़ी हैं, बहुत बहुत ज़्यादा है। तो इनसे जो है बस मैं इतना ही कहूँगी, जज़ाकअल्लाह खैर। जज़ाकअल्लाह खैर। इनका सीरा अफशा, आपकी बात सुनते बल्कि वो मुझे वो शेर याद आ गया कि दिल ही तो है न संग खिश गम से भरना है क्यों। बिल्कुल ये नेगेटिव करेक्टरिस्टिक्स तोड़ने का रोल प्ले करती हैं। आसिया प्लीज बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। बाजी इसमें तो कोई शक नहीं कि ये इसार और अदल एहसान और ये सारे जो पॉजिटिव पहलू हैं ये तल्लुकात को, दिलों के तल्लुक को मजबूत करते हैं और जद्दोजहद में को कामयाब बनाने में मदद देते हैं, और जो नेगेटिव हैं वो जरा इसको दिलों के तल्लुक को कम करते हैं, तोड़ते हैं और नाकाम बनाने में, जो जद्दोजहद है उसको नाकाम बनाने में इनका किरदार अदा होता है। इसकी अमली मिसाल ये है कि हमारी एक मेंबर बहन है, वो थोड़ी कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि वो दूर हो रही ना, हमारे शहर में नहीं एक्टिव हो रही। तो मेरी जब उनसे बात हुई तो उन्होंने कुछ मुझे ऐसी बातें बहनों की बताई, मेंबर्स की, कि जो जैसे हम लोग बेसोचे समझे कई दफा सवालात कर जाते हैं, हालांकि हमें दिली तौर पे उस बहन से मोहब्बत है, हमें हैर हाए हम उसके, लेकिन कई दफा बंदा मिलता है ना तो बेसोचे समझे मुंह से कुछ सवालात ऐसे निकल जाने। मिसाल के तौर पर किसी की बच्ची की शादी नहीं हुई तो हम उसको एकदम से बेटी के मुंह पे ही कहना शुरू कर दे कि तुमने कब करवानी है, या मतलब इस तरह की, या बच्चों की तालीम के हवाले से अगर किसी को कोई कमजोरी है तो हम कुछ अपने बच्चों की ज्यादा उस टाइम ज्यादा तारीफ करना और दूसरे को एहसास कमतरी में मुबतला करना। तो मुझे लग रहा था कि कई दफा हैर हाई और सब कुछ होने के बावजूद अगर हम सोच समझ के नहीं बोलते ना उससे भी लोग जो है वो दूर हो जाते हैं। और जैसे एक बहन ने भी हरारत की बात की, अगर बाकी हमारे किरदार ऐसे हों कि हमें दूसरों से हरारत मिलती है, तकवीयत मिलती है, तो उसमें तो हो ही नहीं सकता कि कोई बंदा फिर हमसे दूर जाए ना। लेकिन जाने जमातों में तंजीमों में हर तरह के लोग होते हैं, हर तरह के किरदार होते हैं, इसमें बंदा 100% नहीं कह सकता कि हर बंदा परफेक्ट है। लेकिन दूसरी तरफ मैं वो चीज भी मेरे जहन में आ रही थी कि जैसे एक हदीस का मफहूम है कि तुम में से कोई बंदा जो लोगों से मिलता मिलाता है और तकलीफ हासिल करता है वो उससे कहीं गुना ज्यादा बेहतर है जो घर बैठ जाता है ना, मिलना मिलाना छोड़ देता है। तो ये दोनों पहलू आ जाते हैं कि अगर हम मतलब एक दूसरे को दरगुजर का जो माफ करने का ये हमेशा रहे, ये चीज एक दूसरे को माफ करना। और जमात में वैसे मुझे लगता है कि हमें पता है कि जानबूझ के तो कोई भी नहीं करता, अगर कभी कोई बात सामने आ भी जाए तो हमारा ज्यादा देर अपनी बहनों से दिल जो है वो बदजन नहीं, हम रहते हम ठीक हो जाते हैं। वक्ती तौर पे आता है अगर हम कोई गलत बात सुने अपने बारे में, किसी ने ऐसे कहा या किसी ने कर दिया कुछ गलत, तो वो वक्ती एक चीज होती है, वक्ती एक्शन होता है और उसके बाद वो जो भी वो रिएक्शन आया होता है वो खत्म हो जाता है ना, वो ऐसे लंबा नहीं चलता ना। लेकिन ये मुझे लगता है कि ये दोनों चीजें इसमें अगर सारे पहलू वो भी जरूरी है, और अगर इसमें माफ करने का भी एक चीज ले ली जाए ना कि हम एक दूसरे को माफ करने वाले हों तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह फिर दिलों के ताल्लुक भी मजबूत रहेंगे और जद्दोजहद भी कामयाब रहेगी, क्योंकि इस चीज को भी अपनाना जरूरी होगा। क्योंकि 100% तो हम अगर ये कि ना सारे ये मामला अगर ऐसे ही हों जैसे इधर लिखे हुए हैं तो फिर दुनिया ही जन्नत हमारे लिए बन जाए ना, ये जन्नत का माहौल बन जाए। तो होना तो चाहिए, इंसान को ऐसा ही होना चाहिए। जब एक मुसलमान के लिए ये कहा गया है कि वो हैरहा होता है, वो एसार करता है, वो अदल एहसान करता है, तो फिर दीनी जमातें तो फिर ज्यादा इस चीज की हकदार है कि उनमें अफराद जो है वो ये रवैये अपनाएं, और जिन रवैयों से नेगेटिव रवैयों से अवॉइड करना चाहिए उनसे अवॉइड करे बंदा ना। बस मैं बंद कर लूं। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा आसिया, तफसील से आपने जवाब दिया। ये मेरा ख्याल है नेगेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स के हवाले से आयशा जी ने लिखा कि ये कमजोरियां दुनिया में अपना और दूसरे का दिल जलाती हैं। सूरह हुमज़ा जहन में रहनी चाहिए, अल्लती तत्तालियु अलल अफीदाह, के इंतहाई कर्मनाक अंजाम तक पहुंचा सकती हैं। इख्तलाफ से पहले खुद ये देखें मेरी किस बात ने इसको इस पर अमल पर उकसाया और क्यों। जी शकीला जी प्लीज बात कीजिए।
कि मैं अभी देख रही हूँ कि मसल रफाकत को, अंडरस्टैंडिंग को, दिलों के ताल्लुक को, इस सारी जद्दोजहद को क्या कामयाब बनाने के लिए ये जो ऊपर खूबियों का जिक्र हुआ है, रहाही, सार, अदल, एहसान, रहमत, ये अगर हम उन इस एक जद्दोजहद को कामयाब बनाना चाहते हैं तो हमें ये सारी जो खूबियां ना इनको इस्तेमाल करके, यानी अल्लाह का दीन है कितना प्यार है, अगर हम किसी के साथ यानी छोटी छोटी गलतियों को माफ करके, किसी ने अगर हमारे साथ बुराई भी की है तो उसके साथ एक नेकी करके, अल्लाह ताला कहता है कि नेकी को यानी बुराई को नेकी से खत्म करो। मेरा ख्याल है अगर हम किसी के साथ बुरा करें, कोई हमारे साथ नेकी करता है, तो कितना ज्यादा वो यानी दिल में मोहब्बत पैदा होती है। यानी हम इन सारी खूबियों का इस्तेमाल अगर करें और गिरते हुए को थाम लें तो काफी रफाकत और अंडरस्टैंडिंग को बचाया जा सकता है। और अगर ये जो बुरे जो सारे बताए गए हैं, अगर हम बहन भाई भी हो ना सारे, अगर इनमें से कोई वो बुराइयां इस्तेमाल करना शुरू कर दे, बदकलामी और गीबत, चुगली, तो ये आपस के खून के रिश्ते भी दूर हो जाते हैं। इसलिए हमें अगर इस्लाम को नेक मकासद को आगे लेके चलना है, एक तंजीम को कामयाब करना है, रफाकत को मजबूत बनाना है, तो ये सारी खूबियां अगर अपने अंदर जो समझते हैं कि हम अच्छे हैं तो वो भी पैदा कर लें, तो वो गिरते हुओं को, भागते हुओं को भी बचा सकते हैं। तो ये खूबियां पैदा करना मुझे लगता है बहुत जरूरी है किसी भी रफाकत को मजबूत बनाने के लिए, तो मोहब्बत पैदा की जा सकती है। बंद कर रही हूँ। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा शकीला जी। किरण ने लिखा कि बिल्कुल हमेशा सामने वाले को अपने ऊपर रख कर देखिए, और मुझे लगता है कि ज्यादा तो हम सामने वाले को जाने अनजाने ऐसी बात कर जाते हैं जो उसके दिल को दुखा जाती है, इसलिए पहले आपको इन तमाम चीजों पर रखकर सोचना चाहिए। सही। और कोई साथी जवाब देना चाहें तो आप प्लीज आए लिखें, इंशाल्लाह आपको बात का मौका देती हूँ। और जब तक मुझे कोई आय लिखा नजर नहीं आता तो मैं खुद भी बात रखती हूँ। अजीज साथियों, मुझे ये समझ आती है कि ये जो सवाल है ना, इसमें जिन फैक्टर्स का जिक्र किया गया है, जिन कैरेक्टरिस्टिक्स का जिक्र किया गया है, वो इस तनाजुर में किया गया है ना कि क्या ये वामिल रफाकत को, अंडरस्टैंडिंग को, दिलों के ताल्लुक को, जद्दोजहद को इन पर असरअंदाज होते हैं कि नहीं। तो मैंने इसका जवाब इस तरह सोचा कि जैसे मैंने ये बात रखी थी शुरू में कि मुश्तरका मंजिल का हमराही होना ना, ये एक जाहिर मंजिल है तो उसका मतलब है कि सफर दरपेश है, दरकार है। और ये जो सफर है इसको अगर आप इसी सिनेरियो में देख लें कि हम मकसद होंगे तो आपस में फिर आप दोस्त बनेंगे ना, और वो दोस्ती, देरपा दोस्ती जो है वो आपकी रफाकत में ढलेगी, और उसके बाद जो रफाकत है ये आपकी स्क्रीन से, आपकी शो स्क्रीन रिजवाना स्क्रीन शेयरिंग रुक गई है, देख लीजिएगा। अच्छा, बहरहाल जो आपकी रफाकत है वो मैं यहाँ से, सॉरी थोड़ा सा अब मेरा जहन मुंतशिर हो गया था, मैं दोबारा वापस अपने मौजू पर आती हूँ कि ये एक फिर मुसलसल अमल है ना, क्योंकि सफर है दरपेश, तो उसमें जाहिर है कि हम मकसद होने की वजह से, हम राही होने की वजह से हम मिलकर सफर करेंगे, और उसमें रफाकत वक्त के साथ साथ डेवलप होती है जो दोस्ती से बाला है। और उसी के दौरान नशेब फराज से गुजरते हुए बाजुकात अगर मुश्किल पेश आ रही है तो कम अज कम अंडरस्टैंडिंग जरूर हमें पैदा करने की फिर कोशिश करनी है, क्योंकि सफर दरपेश है ना। और जब हम इस काबिल होते हैं कि हम फिर भी मिलकर सफर कर सकें बजरिया रफाकत, बजरिया अंडरस्टैंडिंग, तो दिलों का ताल्लुक तो कायम होता ही है, और जब दिलों का ताल्लुक कायम हो जाए तो जद्दोजहद को कामयाब होना ही है। बचपन में कुछ कहानियां हमें सुनाई जाती थी या हमारे स्कूल के निसाब में लिखी जाती थी, उसमें से एक या दो मुझे ऐसे मेरे जहन में रह गई। एक तो एक क्यूट सी कहानी थी कि चिड़िया और उसके साथियों ने सोचा कि खिचड़ी पकाई जाए, तो कोई चावल लेकर आया और कोई नमक लेकर आया और कोई पानी के कतरे चोंच में लाया, और किसी ने आग के लिए वो लकड़ियां लेकर आया चोंच में रख के, तो उन्होंने मिलकर खिचड़ी पकाई। ये छोटी सी एक कहानी थी जो बचपन में किसी न किसी सूरत में बच्चों के रिसाले में अक्सर लिखी जाती थी। या एक और के जब सफर दरपेश हुआ तो एक साथी इंसानों में, मतलब एक साथी अंधा था, एक साथी लंगड़ा था, लेकिन उन्होंने सफर किया। कैसे? के अंधे ने लंगड़े को कंधे पे बिठाया,
अब लंगड़ा उसको रास्ता बताता जाता था और अंधा उसको मंजिल तय करवाता जाता था, चलता जाता था। तो यानी लिखने वालों ने शायद बच्चों के जहनों में ये चीजें पैवस्त करने की कोशिश की कि इत्तफाक में बरकत है। फिर वो लकड़ियों का गट्ठा वाले कहानी भी आपको याद होगी। तो मुझे लगता है कि इस लिहाज से जितनी भी टीम वर्क के अंदर बेहतरी पैदा हो सकती है उसके लिए ये तमाम अवामिल जो है ना, ये बेसिक इंग्रेडिएंट्स का बेसिक, क्योंकि इनका नतीजा फिर क्या पैदा हो सकता है ना। इनका नतीजा एक तो खैर ये है, मैं इसको अगर लिटरेचर के जरिए भी मुख्तसरन अगर बात रखूं तो वो ये है कि मैंने जो कुछ देर पहले आपके साथ हदीस पढ़ी थी तिर्मिजी की, कि आदमी अपने खलील के दीन पर होता है, बस तुम में से हर एक सोच समझ ले कि वो अपना खलील किसको बनाता है। मुसन्निफ ने लिखा था कि खलील का लफ्ज़ खिलत से निकला है, जिससे मुराद ऐसी मोहब्बत और खलूस है जो दिल में उतर कर रच बस जाए। अच्छे और बुरे लोगों की मोहब्बत और सोहबत की एक उम्दा तमसील हदीस में बयान हुई है। फरमाया गया कि अच्छी सोहबत की मिसाल ऐसी है जैसे किसी अतर फरोशी की हम नशीनी की अतर फरोश की हम नशीनी की जाए, अगर अतर ना भी मिले तब भी खुशबू से तो दिलो दिमाग तरो ताजा होगा। और बुरी सोहबत की लोहार की दुकान से तशबीह दी गई है, जिसमें अगर कपड़े जलने से बच गए तब भी कालक और धुआं तबीयत को पूरा गंदा करेगा ही। तो मुझे लगता है कि ये जो हमारे जो अवामिल है, ये वो खुशबू है जिससे हमारे टीम वर्क मुअत्तर होता है ना, और जाहिर है कि फिर उसको तो कामयाब होना ही है। और जो इसके असरात आते हैं, मसलन ये जो आपकी खैरख्वाही है इसका असर, आपका इसार इसका असर, आपका अदल इसका असर, आपका एहसान इसका असर, आपकी रहमत इसका असर, आपका अफू इसका असर, आपका इत्माद इसका असर, आपका कदरो कीमत का एहसास इसका असर, ये आपके अंदर फिर वो क्वालिटीज पैदा करते हैं जो आपके टीम वर्क को इस्तेहकाम देते हैं। उसके असरात आप इस तरह देखेंगे कि फिर आपके अफरा लिलाहियत मीन्स स्ट्रगल फॉर अल्लाह सेक ना, अल्लाह की खातिर जद्दोजहद करना। यानी ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये अपने असरात रखती हैं अफराद के ऊपर, अफराद के मजमूए के ऊपर, इज्तमाईयत के ऊपर, अफराद के अंदर फिर लिलाहियत बढ़ जाती है इनके जरिए। अफराद की जो नंबर टू, आपकी अफराद की जो पर्सनल अटैचमेंट होती है वो मकसद से बढ़ जाती है। अफराद के अंदर मकसद के लिए दिली और अकली वाबस्तगी बढ़ जाती है। ये असर है, ये इन खसूसियात का असर है। उसके बाद सब जो है, जाहिर है कि जब आप एक हजूम है तो अलग बात है, वो तो फिर जम्मे गफीर है, लेकिन अगर आप एक मुनज्जम ग्रोह है तो इन्हीं खसूसियात की वजह से, इस बर्ताव की वजह से सब टीम वर्क के अंदर डिसिप्लिन के दायरे में रहते हैं। और ये नहीं है कि कोई एक डिसिप्लिन के दायरे से बाहर खड़ा है और एक अंदर खड़ा है, नहीं। इन जितनी मकदार इन खसूसियात की बढ़ती जाएगी इतना इनका असर बढ़ेगा, इतना अफराद डिसिप्लिन को फॉलो करेंगे, सिस्टम को फॉलो करेंगे, एहसास जिम्मेदारी बढ़ जाता है। यानी एक खुशबू है जो हर तरफ पूरे चमन को महकाए जा रही है, तो उसी खुशबू का असर है कि एहसास जिम्मेदारी बढ़ जाता है, अल्लाह के यहाँ जवाबदेही का एहसास बढ़ जाता है, इंसान पुरुमीद रहते हैं, इंसान मिलकर चलने के काबिल रहते हैं। अब मैं अगर अमली मिसालों के साथ इस बात को रखना चाहूँ तो वो ऐसे होगी, जैसे मैं अभी सोच रही थी कि मैंने अमली मिसाल क्या रखनी है, तो मैंने सोचा मैं सिर्फ अपने कल गुजरे हुए कल की मिसाल रख देती हूँ आपके सामने, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देनी है ना। कल मैंने अगर ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से कुछ काम किए थे तो उसमें वो क्या थे, मैंने रिकॉल किया, उसमें एक ये था कि रमजानुल मुबारक की आमद आमद है, और जैसे आप जानते हैं कि इस वक्त हल्का नूरुल ईमान इस्लामिक सेंटर के लिए पिछले कुछ सालों से फंड रेजिंग कर रहा है, और रमज़ान का जो मुबारक महीना है वो हमारी फंड रेजिंग के लिए भी बहुत अहम है। और जो हमारा यूसरा प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट है जो इस्लामिक सेंटर के लिए फंड रेजिंग करता है, इस वक्त उसके पास जो इस वक्त काम है मौजूदा आजकल के दिनों में, वो अपनी रमजान मुहिम के लिए प्रेपरेशन कर रहा है, जो कि इंशाल्लाह अगले शायद 12 फरवरी से शुरू है, 12 फरवरी तरह 18 फरवरी, जिसमें उसने इस तरह से रिमाइंडर्स देने हैं
ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ऑर्गेनाइजेशन के बाहर के इस्लामिक सेंटर के लिए प्लीज रमजान में दिल खोल कर इंफाक फी सबिलिल्लाह कीजिएगा। तो कल मैं उनके साथ उस डिपार्टमेंट में कुछ किसी काम में मशगूल थी। अब वो काम क्या है, यहाँ से आप कदर कीमत का एहसास पैदा होता है ना। इस वक्त उनको कुछ अपील कार्ड्स तैयार करने हैं, उनको कुछ अपील वीडियोस तैयार करनी है, उनको कुछ इन्फाक के हवाले से कुछ पैगाम तैयार करने हैं। तो उसमें एक बहन है, उनकी उनकी तजवीद बहुत खूबसूरत है, उनकी तिलावत बहुत खूबसूरत है, उनसे तिलावत का काम लिया गया। ठीक है, एक बहन है वो उर्दू को ज़रा भले अंदाज में पढ़ देती हैं, उनसे नसर का काम लिया गया। एक बहन है उनके पास टेक्निकल नॉलेज है, तो वो उन्होंने अपील कार्ड्स बनाने में साथ दिया, जिसके बारे में मैंने कमेंट दिया कि आपके अपील कार्ड्स ने तो मतलब चार चांद लगा दिया हमारे मैसेज को ना, ये बहुत खूबसूरत उन्होंने बनाए। एक बहन है उनके पास वीडियो बनाने का टेक्निकल नॉलेज है, किसी को उसकी एडिटिंग का टेक्निकल नॉलेज है। और मेरे पास अगर कोई नॉलेज नहीं है इनमें से, यानी कोई अगर कोई खूबी नहीं है, तो चलो उन्होंने मुझे इस काम के लिए रखा है कि आखिर में उन्होंने मुझे अपना काम दिखाते हैं और मैं जरूर उसमें से कोई ना कोई कीड़ा निकाल के उनके सामने पेश करूं कि देखो इधर से ये कमी रहेगी, इसको भी जरा बेटर कर लो तो तुम्हारी चीज और बेटर हो जाएगी। चलो मुझे उन्होंने इस काम के लिए रख लिया कि ये क्रिटिकल जरा नजर से चीज को देख लेंगी। तो यानी ये कितने अफराद को मैंने आपको गिन दिया है। अच्छा हाँ, एक वो है, एक बहन है, उनका काम ही हम सबको मुश्तमा रखना है, जो जिम्मेदार है शोबे की, कि भाई इन सबको, ये जो वामिल है, इनको इकट्ठा और हमें वक्त पे बार बार रिमाइंडर देना और हमें जोड़ के रखना और हमसे एक टीम वर्क ले जाना ना। तो यानी ये एक काम था। अब अगर मैं इसमें हम ये काम शुरू कर दें बदकलामी, अगर हम एक दूसरे को पता चले कि ये तो मिलके हम इधर काम करते हैं, बाद में एक दूसरे के पीछे बात करते हैं, तो ये क्या बनेगा फिर ना। तो यानी मैंने आपके सामने एक पॉजिटिव पिक्चर भी रख दी कि मिलकर हम एक चीज क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन अगर उसी में अगर हम ये दूसरा रंग घोल दें तो वो चीज एकदम टूट फूट जाए, खत्म हो जाए। इसी तरह से मैंने रिकॉल किया मैंने कल और क्या काम किया, तो मुझे याद आया कि मैंने जितना मेरी याददाश्त में है, मैंने कल या परसों अपनी एक साथी से एक लफ्ज के तलफ्फुज़ की अदायगी सीखी है। मुझे उसके बारे में शक था कि इसको कैसे इसकी अदायगी की जा सकती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास रफाकत मौजूद है ना, मुझे इत्माद है कि मुझे पुरसकून अंदाज में तलफ्फुज सिखा दिया जाएगा, समझा दिया जाएगा, तो मैंने इसलिए रब्ता किया। और इसके अलावा कल एक और इसी लिहाज से मिलकर कुछ फैसला किया गया ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, एक बड़ा फैसला, उसका ओएल के बारे, ओएल जो आपका ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग रूम है, वहां उसके मैसेजेस भी गए हैं। तो वो फैसला किसी एक फर्द का नहीं है, उसमें मुशावरत थी, उसमें कुछ अफराद की मुशावरत थी जिन्होंने पहले सिचुएशन का तजिया किया और तजिए की रोशनी में अपनी हिकमत अमली बदली। हिकमत अमली बदली, बदलने की रोशनी में अब वो जो काम हमने इस जुम्मे करना था वो हम रमजान के बाद करेंगे। अब इसमें यानी एक सोचों के एतबार से, अगर हमारी सोचें मुख्तलिफ भी थी, हमने अपने आप को एक पेज पे लाने की कोशिश की, अंडरस्टैंडिंग पैदा की, और उस अंडरस्टैंडिंग के नतीजे में फिर हम एक बड़ा फैसला, एक बड़ी हिकमत अमली आपस में मुश्तरका लाहे अमल के तौर पर बनाने में कामयाब हुए। ये सिर्फ कल एक दिन की मिसाल है। टीम वर्क के अंदर रोजाना इस तरह कई काम और कई मिसालें चल रही होती हैं ना, मुख्तलिफ ब्रांचेज में या मरकज की सतह पर। तो उसमें किस कदर जरूरत होगी हमें आपस में खैरख्वाही की, इसार की, अदल की, एहसान की, रहमत की, अफू की, एतमाद की, कदर कीमत के एहसास की किस कदर जरूरत होगी। ये मेरा ख्याल है कि इसके बारे में हमें हमेशा अवेयरनेस रहनी चाहिए, हमेशा चौकन्ना रहना चाहिए, और वाकई अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए कि या अल्लाह मुझे इस दीन की जद्दोजहद के लिए, इस दीनी स्ट्रगल के लिए, मुझे एक अपने साथियों के लिए एक मुस्बत बाजू बनने की तौफीक अता फरमाना। ये दुआ जो है ये हमें मांगते रहना चाहिए। हम वो जब दुआ मांगते हैं, अक्सर मांगते हैं, रब्बना फ़रिग़ अलैना सब्र व सब्त अक़दामना, तो कदमों के सबात के लिए और सब्र के फिजान के लिए क्या हमें इन खसूसियात की जरूरत नहीं होगी, वो ऐसे ही नाजिल हो जाएगा। मुझे लगता है कि हम कुछ बनने के काबिल करेंगे तो ऊपर से नजूल होगा ना। वो खुर्रम मुराद साहब का ही जुमला मैंने कहीं पढ़ा था कि आमाल अल्लाह की रहमत को मुतवज्जा करते हैं, तो हमारे ये आमाल दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह की रहमत को मुतवज्जा करें, ना कि हम कुछ ऐसे आमाल टीम वर्क के अंदर पैदा करें
जिससे हम अल्लाह के गजब का शिकार हों। जी साथियों, मैंने वक्त को देखा है, इसके साथ ही हमारा वक्त मुकम्मल हो गया। मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ। अच्छा, मुजैन ने आए लिखा है, तो हम इन्हीं की बात सुन लेते हैं और इसके बाद इंशाल्लाह दुआ कर लेते हैं। बस छोटी सी बात है, दो तीन पॉइंट मेरे जहन में है। एक तो मुझे ये लगता है कि जहाँ कमजोर हमारा ताल्लुक है ना, जिसके साथ हमारा कमजोर ताल्लुक है इंडिविजुअली, उसको सामने रखते हुए इन पॉइंट्स के ऊपर गौर करना चाहिए। आ रहे होंगे जहन में बहुत सारे लोगों के, बहुत सारे अपराध जहन में आ रहे होंगे, उसको रखना चाहिए। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर ये ताल्लुकात के लिए इन पॉइंट्स को मैं मद्देनजर नहीं रखूंगी तो या तो मैं खुद टूट जाऊंगी या दूसरे को तोड़ने का बायस बनूंगी, और दोनों ही बहुत नुकसानदेह चीजें हैं। और तीसरा पॉइंट ये है कि अपने लिए कम से कम का स्टैंडर्ड रखें। मिसाल के तौर पर मैंने जब शुरू किया था इस चीज को तो एक बात अपने लिए तय की थी, कभी नाराज नहीं होना। क्योंकि मैं नाराज हो गई, मैंने बोलना चलना बंद कर दिया, मैं बंदे के साथ कोई ताल्लुक ही तोड़ बैठी, तो फिर क्या बनेगा? फिर तो जाहिर है कुछ भी नहीं हो सकता ना। और ये बहुत डिफिकल्ट होता है, कभी कभी दिल चाहता है कि बस नाराज हो जाए, नहीं वो बंदा बात नहीं करनी है इससे। तो कुछ अपने लिए स्टैंडर्ड रखें। मसलन सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली जो बात है, 3 दिन से ज्यादा नाराजगी ना रखना वाली बात है, मुझे लगता है अपने लिए कम से कम का स्टैंडर्ड रख लें। तो कम अज कम उस स्टैंडर्ड पे रहें तो इंशाल्लाह ताला ये चीजें हम कामयाबी से लेके चल सकते हैं। बस मैं बंद कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा मुज़य्यिन। इसके साथ ही साथियों आज का हमारा सेशन मुकम्मल हुआ। इंशाल्लाह अगली लिटरेचर क्लास में मुलाकात होगी। दुआ पढ़ देती हूँ। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नश्हदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।